Good morning, everyone. It gives me immense pleasure to extend to you a very warm welcome on the behalf of College of Paramedical Sciences, Tirthankar Mahavir University, Moradabad, who has clubbed all of us for the two-day national workshop on yoga and meditation. Am I audible to you all? I welcome our guest, Dr. Naveen Jain, Dr. Archana Jain. I welcome Vice Principal, College of Paramedical Sciences, Professor Navneet Kumar, Head of All Departments, Dr. Ruchikant, Mr. Rakesh Yadav, Mr. Ravi Kumar, and Ms. Priyanka Singh, and all the faculty members and guests. Thank you all for joining us today. In 2021, the theme for the day of yoga, the theme for the day is Yoga for Wellbeing. This day will be marked at the time when COVID-19 pandemic continues to upend lives and livelihood of peoples globally. Beyond its immediate impact on the physical health, the pandemic has also exacerbated psychological sufferings and mental health problems. This has highlighted the urgent need to address the mental health dimension of the pandemic in addition to physical health aspects. The message of yoga in promoting physical and mental health well-being of humanity has never been more relevant. Yoga is playing a significant role in psychosocial care and rehabilitation of COVID-19 patients. It is particularly helpful recognizing this important role of yoga. This year's commemoration of International Day of Yoga focuses on yoga for well-being, how practice of yoga can promote the holistic health and health of every individual. Now I would like to hand over the session to Dr. Archana Jain, faculty of MLT, who has done PhD in genealogy, will introduce us to the art of meditation, how to receive cosmic energy from the universe. I over to you. Thank you so much, Akash. Hello, dear students. Hi, everyone. Today, it's Yoga Day, International Yoga Day, and Mr. Akash has introduced you about the Yoga Day, International Yoga Day. And first, I will thanks and our responsible sir, Rajodi ma'am, Ruchikant ma'am, academic team committee, all GF faculty members, and lovely students for coming here, attending this session, and learning about yoga and meditation. Today's International Day, Yoga Day. This is the theme. Yoga is an ancient physical, mental, and spiritual practice that originated in India. The word yoga derives from Sanskrit and means to join or to unite, something union of body and consciousness. Matlab, man vachan kaya ki chanchalta ko yog hai. Aur man vachan kaya ki chanchalta means hum jab kuch sochte hain, jab kuch bolte hain, nan hota hai. Us par is tan ko yog kehte hain. That is yoga. Officially, United Nations promotion of global health and peace. ये हमारे और ऑफिशियली यूनाइटेड नेशन के द्वारा प्रमोट किया है ग्लोबल हेल्थ में सारी दुनिया में विश्व में. नाउ क्लासिफिकेशन ऑफ योगा में कर्म योगा वेयर वी यूटिलाइज द बॉडी, जब हम कोई काम करते हैं कर्म करते हैं दैट इज यूटिलाइजेशन ऑफ द बॉडी कर्म योगा. जना योगा वेयर वी यूटिलाइज द माइंड, जब हम अपने ज्ञान को मस्तिष्क को यूज करें. Utilizes our emotion towards God, towards the nature, and meditation is an experience of relaxing the body, quietening the mind, and awakening the spirit. Matlab meditation yani dhyan. ध्यान मन वचन काय की चंचलता को योग कहते हैं और मन वचन काय की एकाग्रता को मेडिटेशन कहते हैं, ध्यान कहते हैं. तो हमें मन वचन काय की चंचलता से अपने अंदर प्रोड्यूस करना है, शांति लाना है, मन को शांत करना है और को अपने को भगवान से हमें जोड़ना है स्पिरिचुअल एनर्जी से. दैट इज मेडिटेशन. व्हाट इज मेडिटेशन? मेडिटेशन एनकरेजेस. मेडिटेशन के द्वारा हम अपने आप को भी समझ सकते हैं और दूसरों को भी समझ सकते हैं.
जान सकते हैं, इस प्रकृति को जान सकते हैं, दैट हैव बीन डेवलप्ड एंड प्रैक्टिस फॉर ओवर 5000 ईयर्स. 5000 साल पहले से मेडिटेशन के काफी सारी टेक्निक्स हमारे ऋषियों ने, हमारे भगवंत स्पेसिफिक्स एंड स्किल्स दैट कैन बी लर्न. फॉर एग्जाम्पल कंसंट्रेटिव मेडिटेशन असिस्ट विथ फोकसिंग द माइंड. हम अपने माइंड को जब किसी चीज में फोकस करते हैं, दिस इज डन बाय फोकसिंग ऑन ब्रेथ. हम कॉन्सेंट्रेट होकर बैठे, शांति से बैठे और अपनी सांस को आते जाते देखें. हम अपनी सांस पर फोकस करें, हम अपनी सांसों पर एक्सेल एंड इनहेलेशन पे हम फोकस करें, तो हमारा एक मेडिटेशन होता है, दैट इज कंसंट्रेटिव मेडिटेशन. इमेज को हम कॉन्सेंट्रेट कर सकते हैं, कोई ऑब्जेक्टिव को, कोई साउंड को, कोई मंत्रा के ऊपर भी हम ध्यान लगाकर मेडिटेशन कर सकते हैं. दिस प्रोसेस अलाउज द माइंड टू अचीव क्लियरिटी एंड अवेयरनेस. ट्रांसेंडेंटल मेडिटेशन TM बेस्ड ऑन द हिंदू ट्रेडिशन इज अ फॉर्म ऑफ कॉन्सेंट्रेटिव मेडिटेशन. जो हमारे हिंदुज्म में जो कराते हैं, हम ओम आदि का ध्यान करते हैं, वो सारा कॉन्सेंट्रेटिव मेडिटेशन है. हम ओम का ध्यान करते हुए मेडिटेशन करते हैं. Reflective meditation, as Albert Einstein has said, the important thing is not to stop questioning. अपने आप से question करना कभी मत छोड़िए. हर चीज में curiosity रखिए, हर चीज में आप ध्यान कर सकते हैं. Now, what are the benefits of meditation? The physical, emotional, psychological, and spiritual benefits of meditation might include higher levels of energy, creativity, and spontaneity. अपने आप को लो फ्रीक्वेंसी लेवल से हाई फ्रीक्वेंसी लेवल पे ले जाना. अगर बहुत हाई फ्रीक्वेंसी लेवल है तो अपने आप को थोड़ा लो फ्रीक्वेंसी लेवल पे लाना. ये हमारे हम मेडिटेशन के द्वारा कर सकते हैं. हमारा ब्लड प्रेशर को लो कर सकते हैं, एक्सरसाइज टॉलरेंस कर सकते हैं. इतना भी एक्सरसाइज हम काफ़ी देर तक मेडिटेशन के सहारे हम अपने बॉडी की एनर्जी को क्षमता को बढ़ा सकते हैं और एनर्जी एक्सरसाइज हम टॉलरेट कर सकते हैं. बेटर कंसंट्रेशन, ध्यान अच्छे से कर सकते हैं. डिक्रीज स्ट्रेस, डिप्रेशन एंड एनजाइटी. हमारा जो स्ट्रेस है, आज हम कोरोना के दौर में जा रहे हैं, वहां कितनी भाड़ दौड़ है, कितने लोगों ने अपनी जान खोई है, कितने लोगों ने कितना कुछ सहा है. बड़ी बीमारी, लंबी बीमारी, तन मन धन सभी से लूटे हैं इस कोरोना में, और सबका बिजनेस ढप पड़ा हुआ, तो सब लोग टेंशन में है. बच्चों की पढ़ाई नहीं है, स्कूल नहीं है, पेरेंट्स परेशान है, हर कोई परेशान है. तो ये सभी के लिए स्ट्रेस है, डिप्रेशन है, एनजाइटी है. इसे हमें मेडिटेशन के द्वारा ही हम दूर कर सकते हैं. सर्विंग्स फॉर अस एंड सिगरेट एडिक्शन हो कि भाई ये चाहिए, तो मेडिटेशन के द्वारा हम ये लतों को भी दूर कर सकते हैं. इंक्रीज जॉब सेटिस्फेक्शन. आप जिस जॉब में हैं, अगर हमें वहाँ सेटिस्फाइड नहीं है, तो हम मेडिटेशन के द्वारा अपने आप को सेटिस्फाई भी कर सकते हैं. बेटर रिलेशनशिप विद अदर्स. अगर हम मेडिटेट करें, अपने आप को शांत रखें, अपने क्रोध को शांत करेंगे, तो हम दूसरों से जुड़ सकते हैं, अपने रिलेशनशिप को अच्छे रख सकते हैं और अपनी दुनिया अच्छी कर सकते हैं, बेहतर बना सकते हैं. Meditational and conventional health. There is no research that indicates meditation is harmful. ऐसी कोई दुनिया में research नहीं आई है जो बताए कि meditation harmful है और has negative effects. उसका कोई negative effect भी नहीं है. In fact, वो हमें positivity देता है. Whether used alone or in conjunction with conventional medicine. आप medicines तो ले सकते हैं, लेकिन उसके साथ साथ अगर आप ध्यान भी करेंगे तो आपको 100 times better results मिलेगा उसका. How can meditation help college students? टाइम मैनेजमेंट. कैसे आप मेडिटेशन हेल्प करेगा बच्चों? आपका टाइम मैनेजमेंट होगा. आप सुबह से जल्दी उठेंगे, हमें मेडिटेशन करना है, हमें समय की देखना, हमारे पास समय बहुत कम है, स्कूल भागना है, आपको 7 बजे जाना है, 8 बजे जाना है, आप 6 बजे उठ जाइए, 1 घंटा टाइम मैनेजेंगे और अच्छे अपने काम समय पे करेंगे मेडिटेशन करने से. असिस्ट विद एडिक्शन. अभी बताया था मैंने आपकी बुरी आते सारी छुड़ी कहा, हम टीवी के सामने बैठे हैं, मोबाइल के सामने, लैपटॉप के सामने, दे आर टेकिंग दैट चिप्स पैकेट, खाते जाते हैं, तो उन्हें कुछ होश ना रहता है. ये सारे चीज भी कंट्रोल होता है, अपने बॉडी सेटिस्फाई भी होता है, तृप्ति मिलती है. एथलीट परफॉर्मेंस. आप कोई एक्सरसाइज करते हैं, कोई स्पोर्ट्स में परफॉर्म करते हैं, तो उसमें भी आपको अच्छा करने के मिलता है. स्ट्रेस रिडक्शन एंड स्लीप. आपकी नींद अच्छी आती है, स्ट्रेस रिडक्ट हो जाता है. एकेडमिक परफॉर्मेंस. आपका एक्सलेंस होता है पढ़ाई वगैरह में, आप अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं. जहाँ आप काम करते हैं, सर्विस करते हैं, वहाँ भी आप अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं. एनहेंस इम्यून सिस्टम. हमारा इम्यून सिस्टम भी स्ट्रांग होता है, अच्छा बनता है, और हमारे पास एक जो पॉजिटिव ऑरा हमारे अंदर डेवलप होता है आफ्टर डूइंग मेडिटेशन, उससे कोई भी निगेटिव एनर्जी हमारे पास भटकती नहीं है और कोई भी इन्फेक्शन हमें जल्दी से लगता नहीं है.
developing a deeper sense of compassion and forgiveness for others. ये बहुत जरूरी है, जो हमारे अंदर एक आता है, एक क्षमा की भावना आ जाती है, सबको क्षमा करने के लिए. कभी किसी से कोई गलती होती है, हमें पहले फटफट क्रोध, लेकिन जब हम मेडिटेशन को प्रैक्टिस करते हैं तब हमारा मन शांत होने लग जाता है और हम सबको क्षमा करने लगते हैं, एड को करने लगते हैं, इग्नोर करने लगते हैं. दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर आवर प्रेजेंट डे लाइफ. इम्पॉर्टेंस ऑफ ब्रेथ. मेडिटेशन में सबसे ज्यादा जरूरी है हमारी सांसों का रिलैक्सेशन एंड इनहेलेशन. हमें कैसे सांस को लेना है, कैसे छोड़ना है, कितनी देर होल्ड करना है, ये सारा बहुत जरूरी है. For the most meditative practice, breath is very important because it is connected to both hamare sharir se bhi. If we are anxious, frightened or upset, our breath tends to be shallow, irregular and quick. Agar hum excited hain, anxious hain, dare hue hain, to hamari jo saanse hain wo shallow ho jayengi, irregular ho jayegi. और जल्दी जल्दी धड़के जल्दी जल्दी चलेंगे. और जब हम रिलैक्स होते हैं, व्हेन वी आर रिलैक्स्ड सेटल्ड और काम शांत, आवर ब्रेथ टेंड्स टू बी मोर स्लो डीप एंड रेगुलर. हमारी जो सांसें हैं आराम से धीमे से चलती हैं और रेगुलरली चलती हैं. अब हम चलते हैं आज का जो हमारा टॉपिक है कॉस्मिक एनर्जी पे. तो कॉस्मिक एनर्जी मीन्स वैश्विक ऊर्जा. वैश्विक ऊर्जा यानी इस ये यूनिवर्स जो है, ये सारा यूनिवर्स जो है पूरा उस ऊर्जा से भरा हुआ है. चारों तरफ हमारे वैश्विक एनर्जी है, मतलब कॉस्मिक एनर्जी है. ये ऊर्जा मीन्स हमारे अंदर भी, हमारा जो शरीर है, हमारे अंदर जो आत्मा है वो भी उसी का पार्ट है. हम जो सांस ले रहे हैं वो भी उसी का पार्ट है. हमारा जो शरीर जितनी भी एक्टिविटीज करता है वो सारा वैश्विक एनर्जी के द्वारा ही करता है. हम जो कुछ भी प्राप्त करते हैं, हमारी जो भी इच्छाएं पूर्ति होती हैं, वो सब भी इस कॉस्मिक एनर्जी के द्वारा ही पूरी होती हैं. डू यू हैव लिसन अबाउट एनर्जी, कॉस्मिक एनर्जी? फ्यू पर्सन्स कॉल इट स्पिरिचुअल पावर. रेकी मास्टर यूज दिस कॉस्मिक एनर्जी टू हील पेशेंट्स. रेकी मास्टर आपने सुना होगा, वो कई किलोमीटर दूर बैठे बैठे भी पेशेंट को रेकी के द्वारा हील कर लेते हैं. फॉर एग्जाम्पल, आप से अभी आप यहाँ बैठे हैं, मोबाइल पे आप बटन घुमाते हैं और आप हजारों किलोमीटर दूर हमारा कोई रिश्तेदार, हमारा कोई फ्रेंड बैठा है, हम लंदन, अमेरिका, ऑल ओवर द वर्ल्ड हम कनेक्शन कर लेते हैं. तो दिस इज कॉस्मिक एनर्जी विच वी आर यूजिंग फॉर द फॉर टेलीविजन, फॉर रेडियो, फॉर सीइंग रडार एंड ऑल दिस नेटवर्क जो हमारे सारा दिखता है. अभी आप ये बात कर रहे हैं नेटवर्क से, यू आर कनेक्टेड विद द लिंक, ऑल दैट इज कॉस्मिक एनर्जी. Vastu specialists used this energy to convert negative power to positive power and create happiness and peace. Jo vastu shastra wale hote hain wo is cosmic energy ko negative power ko convert karte hain positive power mein aur happiness aur peace sab jagah laate hain. Sari duniya mein wo khushiyon ko la dete hain, bata dete hain kahan negative energy, kahan positive energy hai. ये सारा वो बता के आपको सही तरीके से, हमारे घर में अगर कोई वाइब्रेशन गलत है तो उसको वो सुधार देते हैं. एट कुंडलिनी अवेकनिंग दैट पावर कॉल्ड स्पेंटाइन पावर दैट एंड दैट द एनर्जी कन्वर्ट अ कॉमन पर्सन टू अ सुपर ह्यूमन. ये कुंडलिनी जगत जो होता है उसमें भी ये कॉस्मिक एनर्जी जो हमारे ब्रह्मांड में कॉस्मिक एनर्जी है, हम ध्यान के द्वारा उस कॉस्मिक एनर्जी को अपने सारे चक्रास को एक्टिवेट करने के लिए यूज करते हैं और नीचे से मूलाधार चक्र से वो एनर्जी को ऊपर ट्रांसफर करते हैं. स्वाधिष्ठान चक्र, फिर नाभि चक्र में हृदय आनंद विशुद्धि केंद्र पे, आज्ञा चक्र पे, सहस्त्रार चक्र पे, सारे चक्रास पे एक्टिवेट करते हुए वो एनर्जी को ऊपर ले जाते हैं. 1008 चक्रों को 1008 करते हैं और हमारी कुंडलिनी जागृत हो जाती है और हमें एक नई चुस्ती फुर्ती और तंदुरुस्ती आते हैं हमारे दिमाग में. Before, but for feeling that energy, a person must be virtuous and pious. हमें अगर ये एनर्जी चाहिए, हमें ये वैश्विक एनर्जी चाहिए तो ऐसे ही नहीं मिलती है. हमें पहले अपने आप को शुद्ध बनाना पड़ता है. कैसे शुद्ध बनाते हैं? मन वचन काय की शुद्धि से. अगर हम जैसे एक साधारण सी आप बात सुनिए, आप जब कभी दूध लेते हैं तो आप उस पात्र को पहले मांजते हैं, साफ करते हैं, है ना. यू हैव टू क्लीन दैट यूटेंसिल ताकि हम आप जब दूध लेंगे उसमें तो वो फट ना जाए, वो खराब ना हो जाए. ठीक इसी प्रकार से अगर हम एक पावरफुल एनर्जी को ग्रहण करते हैं तो पहले हमारे दिल को, हमारे मन वचन काय को शुद्ध करना होता है. उसको पहले हम प्योर करेंगे. कैसे प्योर करेंगे? हमारा मन वचन काय जो
क्रोध मान माया लोभ राग द्वेष पूरा लिप्त है, पूरा कर्म कालिमा से सहित है, तो हम इसको राग द्वेष आदि को छोड़ने के लिए अपनी आत्मा को पहले क्लीन करेंगे, उसको शुद्ध करेंगे, मन शुद्धि, वचन शुद्धि, काय शुद्धि, ऐसे भगवान के दरबार में बोलेंगे, बोलेंगे नहीं, उसे हम शुद्ध कर रहे हैं ऐसा महसूस भी करेंगे, और अपनी आत्मा को शुद्ध करते हुए उसके बाद ही पॉजिटिव एनर्जी को हम ग्रहण कर सकते हैं. And only that condition is the main cause of dispute, whether that is energy or a spiritual feeling only. बस वही एक है जब हम जान सकते हैं कि हमें कैसे spiritual energy मिलती है, कैसे ब्रह्मांड से ऊर्जा को हम ग्रहण कर सकते हैं. Now this is the ब्रह्मांड जो हम कहते हैं ब्रह्मांड, इसमें पूरे विश्व में पूरे यूनिवर्स में ब्रह्मांड जो वैश्विक एनर्जी है भरी हुई है. अब हमें इसको कैसे ग्रहण करना है, कैसे हम अपने आप को फुलफिल कर सकते हैं. आपने आजकल बहुत सुना होगा लॉ ऑफ अट्रैक्शन के बारे में, तो वो भी इसी पे वर्क करता है. आप जो इच्छा करते हैं, आप जो सोचते हैं, वो आपकी पूरी होती है. कहते हैं ना, आप जब किसी चीज को शिद्दत से चाहते हैं तो पूरी कायनात भी उसको आपके पास लाने की कोशिश करती है, आपसे मिलाने की कोशिश करती है. ये बहुत फेमस डायलॉग है आपका, शाहरुख खान वाला, ओम शांति का, है ना. सो हाउ टू प्रूव दैट देयर इज अ माइक्रो एनर्जी इन कॉस्मोस विच हैज अनलिमिटेड पावर एंड डूइंग देयर वर्क वेरी साइलेंटली. और ये बता के नहीं होता, आपको केवल महसूस होता है. जैसे आप बात कर रहे हैं, मैं बोल रही हूँ, आपको शब्द सुनाई पड़ रहे हैं, दिखाई नहीं दे रहे हैं. ठीक इसी प्रकार से ये एनर्जी आपको दिखाई नहीं देगी, आपको केवल महसूस कराएगी, आपको उस चीज का अनुभव होगा. क्या है? क्लियरिंग ऑफ ओल्ड पैटर्न्स एंड लिमिटिंग बिलीव्स. आपके अंदर जो अंधविश्वास है, जो पुराने आपके हाल विचार में है, वो सारे आप डिलीट कर देंगे. जैसे हमारे फोन में बहुत ओवरलोड हो जाता है, हैंग हो जाता है हमारा मोबाइल, तो हम काफी सारी चीजें उसमें से डिलीट कर देते हैं. ठीक इसी प्रकार से हम अपने माइंड से भी जो हमारे अंदर पुराना भरा हुआ है, कई सालों से लोगों से हमारा हम 200 साल से इससे बात नहीं करते, इतने साल पहले हम वो चीज फीड करके रखते हैं, इसलिए हमें नई चीजें हमारे अंदर आती नहीं है. जब हम पुरानी चीजों को हटा के बाहर करेंगे, तब हम कोई नई एनर्जी को अंदर, बिकॉज जैसे आप कहते हैं ना, अगर कागज पूरा भरा हुआ हो तो आप उस पर कुछ लिख नहीं सकते, अगर पूरा कागज खाली है तो आप उसमें कुछ भी लिख सकते हैं, बना सकते हैं, ड्रॉइंग कर सकते हैं, पेंटिंग कर सकते हैं, हर कुछ चीज कर सकते हैं. तो हमारे मन वचन काय में भी जो क्रोध कालिमा मान आदि भरी हुई राग द्वेष हमारे अंदर जो बैर है, उन सब चीज को आप हटाइए, उसके बाद ही आप कोई नई चीज को अंदर डाल सकते हैं. इमोशनल स्ट्रेस एंड ट्रॉमा रिलीफ. जो भी हमें इमोशनल स्ट्रेस है, हमें किसी ने दुख पहुंचाया, किसी ने निंदा की हमारी, किसी ने बुराई की हमारी, हमें बहुत पीड़ा होती है, तो हम उस चीज से काफी दुखी होते हैं. हमें इस तरह दुख पहुंचा दिया हमें, तो हम उसके, हमारा कोई चला जाता है, कोई इष्ट वियोग हो जाता है, अनिष्ट संयोग हो जाता है, तो हम रोते रहते हैं कि हाय मेरा ये चला गया, मेरा वो, तो हम उसमें रो रो के अपने आप को दुखी करते हैं. तो हमें उस चीज से राहत मिलती है अगर हम ये वैश्विक एनर्जी को ग्रहण करेंगे, कॉस्मिक एनर्जी को ग्रहण करेंगे, मेडिटेशन करेंगे, तो अपने आप को हम हील कर सकते हैं. पर्सनल ग्रोथ, हमारी खुद की पर्सनालिटी डेवलपमेंट भी होती है. मैनिफेस्टिंग एंड डीलिंग विद लाइफ डेविएशंस. हम जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं वो सारे हमारे पूरे होते हैं, ये हम लॉ ऑफ अट्रैक्शन से जानते हैं. इंक्रीज मोटिवेशन एंड गोल अचीवमेंट्स. हमारे मोटिवेशन को इंक्रीज करता है मेडिटेशन, यूनिवर्स से हम जो मांगते हैं कॉस्मिक एनर्जी, और हमारे गोल को अचीव करने में मदद करता है. कॉस्मिक एनर्जी. Cosmic energy healing is an important fact of spiritual healing and deals with using cosmic energy which exists in our cosmos. मैंने बता दिया आपको, ये कॉस्मोस में हमारे पूरे विश्व में भरी हुई है. Cosmic energy is referred to as the life force and energy that maintains the balance of entire cosmos. जो पूरे entire balance को करता है, पूरे कॉस्मोस के एंटायर बैलेंस को बना के रखता है, दैट इज कॉस्मोस एनर्जी. और वही हमारे शरीर को भी बैलेंस करता है. हमारा जो शरीर है, हमने जो खाया पिया है, उसको पाचना पचाने में हम कहते हैं हमारे शरीर उसको मदद करता है. माना आपका शरीर उसमें मदद करता है, लेकिन अगर ये हमारा शरीर ही वो काम करता होता तो मुर्दे के अंदर भी पाचन होना चाहिए, है ना. अगर हमारी आंखें ही देखती होती, हमारा ये शरीर ही देखता होता, तो हमारे जब मर जाते हैं तो वो मुर्दा पड़ा हुआ है, डेड बॉडी है, उसने भी देखना चाहिए, बिकॉज ही इज हैविंग द आईज, isn't it? उनके पास कान है, वो सुनना चाहिए मुर्दे ने, लेकिन वैसा होता नहीं है. इसका मतलब सुनता कोई और है, देखता कोई और है, हम केवल ये शरीर तो एक माध्यम है ना. तो ये वो कॉस्मिक एनर्जी, वो प्राण वायु हमारे अंदर है जो हमें ये सारा दिखाती है, सुनाती है, महसूस कराती है. ये कॉस्मिक एनर्जी हमें सारा काम करवाती है. हमारे बॉडी के सारे जितने भी एक्टिविटीज है, जितना भी फंक्शन है, सारा कॉस्मिक एनर्जी ही कराती है. The infinite power of the divine light is the source of all existence. जितने भी sources दुनिया में है, चाहे वो चंद्रमा हो, चाहे सूर्य हो, चाहे पृथ्वी हो, चाहे जितने भी आपको ब्रह्मांड में दिख रहा है, everything source is universe. Everything in this universe is contact
कनेक्टेड टू द डिवाइन लाइट, और वो डिवाइन लाइट, वो ईश्वर, वो परमात्मा से वो कनेक्टेड है, वो भी यूनिवर्स में है, और वो भी यूनिवर्स, वो ईश्वर परमात्मा भी हमारे लिए कॉस्मिक एनर्जी के बराबर ही, वी गेट एनर्जी फ्रॉम दैट। अगर आप चाहें, आप वृक्ष के नीचे जाकर खड़े हों, तो वृक्ष के नीचे जाकर खड़े होकर आपको बोलना नहीं पड़ेगा कि मुझे ये वृक्ष शेल्टर दे, यू विल गेट इट ऑटोमेटिकली। इट मीन्स हम इस यूनिवर्स में हैं, इस ब्रह्मांड में है, परमात्मा परमेश्वर हमारे सामने है, हम अगर उनसे कुछ चीज इच्छा करते हैं, हम कुछ चीज मन में सोचते हैं, तो आपको मांगने की आवश्यकता नहीं, स्वयमेव आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। एवरीथिंग इन दिस यूनिवर्स फ्रॉम द सन टू द स्मॉलेस्ट लिविंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म पजेसेस इट्स ओन मैग्नेटिक फील्ड सराउंडिंग इट। हमारे आस पास में, हमारे अंदर सबके पास अपनी एक मैग्नेटिक फील्ड एनर्जी है। फॉर एग्जाम्पल, आप जैसे कुछ काम करते हैं, तो हमें वो फील्ड हमें वो फील होता है कॉस्मेटिक एनर्जी का। कैसे फील होता है आपको, मैं जैसे अभी कराऊंगी, के बाद हमारे ये कंप्लीट हो जाए, आप जब ध्यान कराऊंगी तब बताऊंगी कि आप कैसे मैग्नेटिक फील्ड को अपने आप में अनुभव कर सकते हैं। आई विल शो यू। ठीक है, हम पहले ये स्लाइड्स इसलिए ले लेते हैं क्योंकि जब तक आप विजुलाइज नहीं करेंगे, आप उस चीज को सामने नहीं ला सकेंगे, अपने आंखों में ध्यान के सामने नहीं आएंगे। फॉर एग्जाम्पल, मैं आपसे कहूंगी कि आप अमिताभ बच्चन को मत सोचिए, तो आप अमिताभ बच्चन आंख बंद करके आपसे कहेंगे अमिताभ बच्चन को मत देखे, तो आपके सामने किसका पिक्चर आएगा? अमिताभ बच्चन का। आपको कहेंगे हेमा मालिनी को मत ध्यान करिए, तो आपके सामने किसका पिक्चर आएगा? हेमा मालिनी का। लेकिन हम कहेंगे फ्रांस के प्राइम मिनिस्टर को आप देखिए, तो वो फ्रांस के प्राइम मिनिस्टर को आपका माइंड विजुलाइज नहीं कर पाएगा। व्हाई? बिकॉज यू हैवंट सीन दैट पर्सन। तो हमारा माइंड भी उसी को विजुलाइज करता है जो हमने देखा है। तो हम इसीलिए आपको मैं स्लाइड्स दिखा रही हूँ, मैं चाहती तो ध्यान आपको पूरा करा सकती थी, बस अनलेस एंड अनटिल यू हैवंट सीन दिस, you haven't visualized these things, you won't get in front of your eyes all these things. That's why you have to visualize these things so that hum dhyan aage acche se kar sake. theek hai, to ye hamare ko dhyan karne ki avastha hai, meditation mein aapko baithne ki avastha hai, ye hamare saal chakras hain jo aapko main bataungi, tab aapko in chakras pe concentrate karna hoga. niche se upar tak ke ye mooladhar chakra, swadhisthan chakra, manipur chakra, hriday chakra, ananda kendra, vishuddhi kendra, anahat chakra, agya chakra aur sahasrar chakra, ye sare chakras hain, in pe hame meditate karke apne puri kundali ko jagana hai, apne pure conscious mind ko, subconscious mind ko jaga ke aur apne ko dhyan meditation karna hai. People with this energy appear with a glow on their face. अगर हम ये ले लेते हैं तो हमारे फेस पे ग्लो आता है, एक एनर्जी का हमारे अंदर एक तेज आता है, हमारे साथ में जो ऑरा होता है वो हमारा प्योरीफाई हो जाता है, वाइट हो जाता है, और हमारे अंदर एक चमक आती है। आप कहते हैं जब महापुरुषों के पास जाते हैं दर्शन करने, तो उनके बॉडी से एक ऑरा मिलता है आपको, उनके दर्शन करके एक असीम शांति की प्राप्ति होती है। व्हाई? बिकॉज दे आर हैविंग दैट प्योरिटी अराउंड देम, और इसलिए हम जब उनके दर्शन करते हैं तो हमें एक मानसिक शांति मिलती है। और जब these positive people have a positive energy filled within their body and possesses a balanced aura, a continuous connection to divine light appears through the flow of cosmic energy into these positive beings. aur jab ye karte rehte hain hamesha dhyan aur ye positive energy aapko, jab main kahungi ki आप पॉजिटिव एनर्जी होकर से मेरे सारे शरीर में प्रवेश करें, तो आपको ऐसा इमेजिन करना है कि विश्व की सारी सकारात्मक ऊर्जा, सारी सकारात्मक ऊर्जा एकत्रित हो रही है और आपके शरीर में इस तरीके से प्रवेश कर रही है। आपको जब ध्यान कराते समय ये आपको फील करना है कि ये विश्व की सारी सकारात्मक ऊर्जा एकत्रित हो रही है, घनीभूत हो रही है और आपके मस्तिष्क के ऊपर, आपके अंदर फ्लो हो रहा है। यू हैव टू विजुलाइज दिस थिंग दैट आई एम शोइंग यू दिस स्लाइड्स। How does universe provide everything that you want? कैसे provide करती है ये universe आपको, जब आपको जो चीज चाहिए? Good infinite intelligence, divine parent, theory of mind, ये क्या है? हमारे मन की शक्ति, हमारे मन की theory. Tapping into the power of your subconscious mind, उसको बार बार आपको आज्ञा देनी पड़ती है। किसको? हमारे subconscious mind को। आपके पास में दो mind होते हैं, subconscious mind और एक conscious mind. conscious mind जैसा अभी मैं बोल रही हूँ, तो ये conscious mind से I'm saying I know everything what I'm doing. मैं होश में, आवाज में बोल रही हूँ। और subconscious mind, जब हम सोते हैं, जब हम meditation करते हैं, तब हम अपने subconscious mind को कोई message देते हैं या कुछ धारणा देते हैं, तो हमारे दिमाग में बैठ जाती है और हम उस अनुरूप फिर work करते रहते हैं, है ना? फॉर एग्जाम्पल, हम सुबह उठकर रोज affirmations देते हैं अपने बॉडी को। कैसे affirmations देते हैं? मुझे शांत रहना है, मुझे शांत रहना है, मुझे शांत रहना है, मुझे प्रसन्न रहना है, मुझे प्रसन्न रहना है। तो आप जब ये affirmations अपनी बॉडी को देते हैं, तो यू फील, जब आपको क्रोध आता है उस समय आपको याद आता है मुझे शांत रहना है, मुझे शांत रहना है, मुझे शांत रहना है। तो ये हम अपने सबकॉन्शियस माइंड को अगर सुबह से उठ के ये सारे मैसेजेस दे दें, affirmations दे दें, मैं सबसे स्वाभाग्यशाली आत्मा हूँ,
I am the powerful soul. I am the great soul. I am happy. मैं स्वस्थ हूँ, मैं मस्त हूँ, मैं स्वस्थ हूँ, स्वस्थ हूँ हम, स्वस्थ हूँ हम, स्वस्थ हूँ हम. हम अगर ये मैसेज अपने बॉइंड को देते हैं, माइंड को देते हैं, सबकॉन्शियस माइंड को देते हैं, तो हम निश्चित ही अपने आप को एक अच्छा इंसान बना सकते हैं. कैसे? ये सबकॉन्शियस माइंड में जो बैठा है वो आपको बुरे काम करने नहीं देगा. देन साइकोलॉजी ऑफ इमोशन, हमारे इमोशन, हमारे जो है, हमारी साइकोलॉजी जो बनी है वो हमारे ऊपर हावी होती है. वो हमें सब काम करने के लिए मजबूर करती है, या हमें जो चीज चाहिए होता है हम उस चीज को सोचते रहे. चेंजिंग योर हैबिट, उसको अपने आदतों को बदले. अगर बुरी आदतें हमारे अंदर है, मुझे ये लत को छोड़ना है, मुझे शराब को छोड़ना है, मुझे शराब को छोड़ना है, तो वो निश्चित ही आपके अंदर आ जाएगी बात, और आप उस चीज को, बुरी आदतों को छोड़ दोगे. ठीक है. नाउ लॉ ऑफ अट्रैक्शन एंड इंट्रोडक्शन. इसी यूनिवर्स से आपको लॉ ऑफ अट्रैक्शन होता है, मतलब आप जिस चीज को शिद्दत से चाहते हैं वो आपको मिल जाती है. कैसे? रिलेशनशिप. यू कैन अट्रैक्ट नो मैटर वॉट एवर योर ड्रीम इज. आप जो चाहे मांग सकते हैं, जो चाहे आप चाहते हैं मैं मिलियनर बन जाऊं तो मैं मिलियनर बन सकती हूं, है ना. आप चाहते हैं कि मैं इस राष्ट्र का राष्ट्रपति बन जाऊं, मैं इस देश का प्रधानमंत्री बन जाऊं, आपको शिद्दत से उस चीज को फील करना पड़ेगा, आपको सोचना पड़ेगा. पहले जो बनना है आपको विजुलाइज करना पड़ेगा अपने सामने कि आप वो बन गए हैं. यू हैव टू एक्ट लाइक दैट, यू हैव टू फील लाइक दैट, और फिर आपको वैसा होना लगेगा, आपको महसूस होने लगेगा कि मैं वो चीज अचीव कर चुका हूँ. आपको मर्सिडीज चाहिए, आई एम हैविंग दैट मर्सिडीज, इट्स सो ब्यूटीफुल, इट्स सो नाइस. ऐसा मुझे लंदन जाना है तो आई फील जैसे मुझे लंदन जाना था. लाइक फ्रॉम 30 years से, जब से मेरी शादी हुई थी, बुआ जी से मिला कि वो लंदन से आई थी, मुझे जाना है, मुझे जाना है. तो इतने दिन से मेरी एक इच्छा थी, तो वो साकार हो जाती है. हम जिस चीज को शिद्दत से चाहते हैं ना, आपको वो चीज मिल जाती है. तो बस आपको सोचना है और वो चीज आपकी हो जाती है. वेल्थ, आपको प्रॉस्पेरिटी चाहिए, आप उस चीज को सोचिए कि मुझे इतना धन मिल गया है. ये नहीं सोचिए मुझे चाहिए, मुझे नहीं मिला, ऐसा मत बोलिए. लॉ ऑफ अट्रैक्शन के पास में नहीं शब्द नहीं सुनता यूनिवर्स. आप कहेंगे मुझे ये नहीं चाहिए, नहीं नहीं, वो चाहिए आपको, जो चाहिए वो आप बोलिए, नहीं नहीं बोलना है आपको. ना शब्द इज नॉट इन दिस डिक्शनरी, लॉ ऑफ अट्रैक्शन की डिक्शनरी में नेगेटिव थिंग्स नहीं. पॉजिटिव थिंग्स आप मांगिए, पॉजिटिव आपके पूरे होंगे. रिलेशनशिप आपके किसी से बुरे हैं, किसी से खराब हो रहे हैं, तो आप उस चीज को बोलिए, आप उस चीज को सामने रखे, फोटोग्राफ बोले, मेरे इनसे रिलेशन बहुत अच्छे हैं, मेरे इनसे रिलेशन बहुत अच्छे हैं, ये मेरे लिए बहुत अच्छे हैं, ही इज सो हेल्पफुल फॉर मी. वो आपके लिए बुरा भी है तो भी आपके लिए वो अच्छा काम करेगा, वो आपका अच्छा करेगा. आप ऐसा कर सकते हैं बिकॉज ऑफ लॉ ऑफ अट्रैक्शन. एनी वेयर आपके हस्बैंड वाइफ से रिलेशन खराब है, आपके बॉस से रिलेशन खराब है, जो भी है, आप उनको मैसेज दीजिए. सुबह उठकर आप बैठ के उनसे वार्तालाप करिए. आप भगवान से यही कहिए कि मेरी सारी जीवों से शत्रुता मिट जाए, सबसे मेरा मैत्री रहे, सबसे मेरा प्यार रहे, सबसे मेरा प्रेम रहे, वात्सल्य रहे. और वो वात्सल्य की कामना आप अपने बॉस से, अपने दोस्त से, अपने भाई से, जहां भी आपके रिलेशन खराब हो गए आप उनसे करिए, आपके रिलेशनशिप सुधर जाएंगे. करियर में आप यही चीज आपको मांगना है, पीस, आपको शांति. यू आस्क मुझे शांति चाहिए, मुझे शांति चाहिए, मुझे शांत रहना है, मुझे शांत रहना है, शांत हो हम, शांत हो हम, शांत हो हम, और आप शांति महसूस करेंगे. हैप्पीनेस, आपको खुशियां चाहिए. यू आस्क फॉर द हैप्पीनेस. मैं खुश हूँ, मैं बहुत खुश हूँ, मैं इस विश्व का सारा सबसे खुश इंसान हूँ, सबसे ज्यादा खुशी मैं हूँ, और आपके पास वो खुशी लौट कर आएगी. व्हाटएवर यू विल आस्क यू विल गेट थिंग. एनीथिंग दैट यू कैन ड्रीम, जो आप सपने में सोच सकते हैं उसको आप सोचिए, अपने सामने विजुलाइज करिए, और वो आपको जरूर मिलेगी. ये 100% सत्य है. इसके ऊपर आज सबसे ज्यादा आप देख रहे होंगे मीडिया में, सोशल नेटवर्क पे, लॉ ऑफ अट्रैक्शन के ऊपर सबसे ज्यादा चल रहा है, क्योंकि सारी दुनिया इस पे बिलीव करती है. आप मानेंगे, जो वो आपने देखा होगा मिलीनियर वाला जो पिक्चर था, उसमें जो हीरोइन थी उसने ऑस्कर अवार्ड, अभी तक इतनी सारी हीरोइंस आ गई, अमिताभ बच्चन तक उनको ऑस्कर नहीं मिला, बट दैट हीरोइन वाज थिंकिंग मुझे ऑस्कर चाहिए, मुझे ऑस्कर चाहिए, एंड शी वाज थिंकिंग, और उसने अपने आप को देख के फील भी कर लिया कि मैं ऑस्कर अवार्ड में जा रही हूँ, मुझे ऑस्कर मिल रहा है. उन्होंने शिद्दत से चाहा उस चीज को, and she got it. उससे भी कई beautiful heroines, उसके बाद वो कहीं नजर नहीं आई pictures में, लेकिन she got the Oscar award for that one picture. Why? Because उन्होंने मांगा था. इसी तरीके से रणबीर कपूर का भी ऐसे आता है, वो जो अभी आया, उसकी मम्मा ने उसके लिए वो सोच के रखा था कि मेरा शाहरुख खान के पिक्चर के साथ में उसके फोटो के ऊपर उसने अपने बेटे का लगा दिया, एंड आज उस सुपरस्टार की जगह पे खड़ा हुआ है. यू नो, आप जो सोचेंगे वो आपका होगा. यू वांट टू बिकम, व्हाटएवर यू वांट टू बिकम, व्हाटएवर योर ड्रीम्स, यू आस्क द यूनिवर्स एंड यू गेट इट, एवरीथिंग, व्हाटएवर यू थिंक.
मैथड्स टू यूज इमोशनल रिलीज टेक्निक्स. पहले अपने इमोशंस को, अपने दुख दर्द को रिलीज करिए, आप हटाइए. बिकॉज अगर कोई हमारा इष्ट वियोग हो जाता है, किसी के हमसे दूरी हो जाती, कोई हमसे दूर हो गया, इस दुनिया से दूर चला गया, तो भी आप ये सोचिए कि वो तो हेवन में चला गया. वहां पर तो एक दो तीन समय बाद ही वो, हमें तो यहाँ पर 16 साल लगते हैं बड़े होने के लिए. जब हम हेवन में, जब स्वर्ग में जाते हैं, तो विद इन सेकेंड्स आप 16 साल के देव बन जाते हैं और वो वहाँ एंजॉय करते हैं, और हम यहाँ उनके लिए सालों रोते रहते हैं. 1000 साल हम रोने में बिता देते हैं, मेरा ये चला गया, मेरा वो चला गया, मैं उसके लिए रोते रहते हूँ. नो, यू हैव टू रिलीज योर इमोशन. आप यहाँ खुश रहिए, यू बी हैप्पी इन दिस एनवायरमेंट वेर यू आर, रिलैक्सिंग योर सेल्फ टू रीच अल्फा एंड थीटा ब्रेन वेव्स. आप जब अपने आप को कनेक्ट करते हैं अल्फा ब्रेन से, कैसे, आप जब शांति से बैठ जाइए, आप बैठेंगे, मैं भी आपको कराऊंगी, जब आप देखेंगे, आप माइंड को रिलैक्स करके, पूरी बॉडी को रिलैक्स करके, आप जब बैठेंगे, आप अपनी सांसों पे ध्यान देंगे, सांस आ रही है जा रही है, सांसों पे कॉन्सेंट्रेट करेंगे, रिलैक्सेशन, डीप ब्रीदिंग लेंगे, डीप आप रिलैक्स छोड़ेंगे, आप होल्ड करेंगे, जो आप करेंगे जब रिलैक्स, सांसों का ध्यान करेंगे, तो आप अल्फा स्टेज में पहुंच जाते हैं. और अल्फा स्टेज में आप जैसे ही पहुंचे, और आपके ऊपर यूनिवर्स की वर्षा चालू हो जाती है. तो हमें ये यूनिवर्स की वर्षा चालू करने के लिए अपने लिए एक टेक्निक चाहिए पड़ती है. तो वो टेक्निक जब तक आप फॉलो नहीं करेंगे, आपको ये यूनिवर्स की वर्षा नहीं होती है. नो डाउट, नेचुरली भी यूनिवर्स की वर्षा आपके ऊपर होती है. कब होती है? अब जब आपको सोते हैं ना, तब आपके ऊपर यूनिवर्स की वर्षा होती है. हम जब आराम से सोते रहते हैं, आप जब ध्यान करते हैं, जब मेडिटेशन में जाते हैं, स्लीप वाले पॉइंट में चले जाते हैं, तब आपके ऊपर यूनिवर्स की वर्षा होती है. तो ये यूनिवर्स आपके ऊपर, आप जो काम कर रहे हैं, ये नेचुरली आपका जो बॉडी है, ऑटो इम्यून आपका चलता रहता है, ऑटो आपके ऑटोमेटिक ही आपका दिल धड़क रहा है, आपका पाचन हो रहा है, आपने जो खाना खाया हो, एवरीथिंग इज गोइंग ऑन ऑटोमेटिकली. तो इससे एक्स्ट्रा हमें एनर्जी चाहिए, ये तो हमें मिल ही रही है, उससे एक्स्ट्रा हमें पावरफुल एनर्जी चाहिए. तो आपको वो ग्रहण करनी पड़ती है. ऑटो सजेशंस एंड अफर्मेशंस मैंने आपको भी बताया, जो हमें रोज सुबह उठ के ऑटो सजेशंस अपने माइंड को देना चाहिए, अफर्मेशंस करने चाहिए. मुझे ये बनना है, मुझे ये करना है, मुझे ये चलना है, मुझे ये बन गया. मैं जो भी आपको चाहिए, यू गिव योर बॉडी अफर्मेशंस, आई एम द पावरफुल सोल, आई एम द पावरफुल सोल, आई एम द पावरफुल सोल, एंड यू विल बी द पावरफुल सोल. ऑफकोर्स वी आर पावरफुल सोल. जितने भी जीव जंतु इस दुनिया में है, उन सबसे ज्यादा पावरफुल तो मनुष्य ही है, क्योंकि हमारे पास मन है, वचन है, काय है, सब कुछ है. बाकी जीव जंतु के पास में तो शरीर है, लेकिन वो बोल नहीं पाते, सुन नहीं पाते, अपने फीलिंग्स को एक्सप्रेस नहीं कर पाते. तो वी आर द पावरफुल सोल. Gratitude and forgiveness techniques. जो gratitude, this is very important. जो भी आपको कुछ करके देता है, उसका gratitude, उसका धन्यवाद, आभार जरूर करिए. किस किस का आभार आपको करना चाहिए? रोज सुबह से उठ के अपने माता पिता का आभार करिए, बिकॉज उन्होंने आपको इस संसार में लाया. रोज सुबह उठ के मैं डेली ध्यान करती हूँ, मैं आपको कराऊंगी, उसमें आपको बोलना पड़ता है, बोलते हैं हम रोज. मैं सुबह उठ के अपने पेरेंट्स का ध्यान धन्यवाद कि उन्होंने हमें संसार में लाकर इतने अच्छे शिक्षा दी, अच्छे अच्छे संस्कार दिए, उसका मैं कोटि कोटि धन्यवाद करता हूँ. इस प्रभु का धन्यवाद, हे भगवान, आपने मुझे नया जीवन दिया, आज का नाम दिखाया, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद. हमारे जो गुरु हैं, जो आचार्य हैं, जिनकी हमने शिक्षा ली है, जिसके कारण हम आज को सिखा पा रहे हैं, उनको भी हम धन्यवाद रोज देना चाहिए. हमारे लौकिक गुरु भी हैं, हमारे स्कूल टीचर्स, हमारे कॉलेज टीचर्स हैं, जिन्होंने हमें शिक्षा दी, जो आज हम अपने बच्चों को दे पा रहे हैं, उनको भी थैंक्स देना चाहिए. हमारे जो रिश्तेदार हैं, हमारे बच्चे, हमारे पति हैं, हमारे जितने भी सास ससुर, हमारे आसपास भाई बहन भाभी, उन सबका धन्यवाद देना चाहिए, बिकॉज दे ऑल लव यू सो मच. और उनके प्यार के कारण ही आज जो हम है, वो सब कुछ उनके प्यार के कारण है. तो वो भी हमें बहुत ध्यान रखना चाहिए, हमें उनके प्रति भी ग्रेटिट्यूड होना चाहिए. मैं इस यूनिवर्सिटी में हूँ बिकॉज ऑफ हमारे चेयरमैन सर, जैसे सुरेश जी जैन सर, उन्होंने मुझे मौका दिया इस यूनिवर्सिटी में वर्क करने के लिए. सो मच थैंकफुल टू हिज फैमिली. मम्मी जी हैं, भाभी जी हैं, उनका जो प्यार है, उनका जो असीम अनुकंपा, असीम वात्सल्य उन्हें हमें मिला है, उसके लिए बहुत बहुत कोटि कोटि धन्यवाद. तो हमें अपने लिए सब चीज़ों का धन्यवाद देना चाहिए, इस प्रकृति का भी धन्यवाद देना चाहिए. कैसे? हमारी इस, हमें जो ये वृक्ष से हमें ऑक्सीजन मिल रहा है, प्राणवायु मिल रही है, हमें लाइट मिल रही है, पानी मिल रहा है, वनस्पति खाने के लिए मिल रही है, सब चीज का धन्यवाद. बिकॉज ये नहीं होता तो हम जीवित ही नहीं रहते. तो यू शुड बी थैंकफुल टू ऑल दिस थिंग्स. अभी आप देखिए, ऑक्सीजन के लिए हजारों लाखों खर्चे करने पड़ रहे तो भी नहीं मिल रहे थे, बेड नहीं मिल रहे थे, हॉस्पिटल में ऑक्सीजन सिलेंडर नहीं मिल रहा था, एंड यू आर गेटिंग फ्री ऑफ एवरीथिंग. हमारे पास में भरा हुआ, इतने सारे पेड़ पौधे लग गए, आप उसके नीचे जाके बैठिए, फ्रेश ऑक्सीजन लीजिए, जितना चाहे उतना गहरी सांसें भरिए, छोड़िए, यू विल गेट द फ्रेश ऑक्सीजन. तो हम ये अपने लिए और इनका धन्यवाद देना चाहिए, हमारे इस बॉडी का धन्यवाद देना चाहिए, ये शरीर जो हमारे पास में है, बिकॉज इट इज हेल्पिंग यू टू सी, अदरवाइज यू कांट सी.
कान हमें सुनने के लिए, बोलने के लिए, वचन हमारा शरीर है जो हम स्पर्शन इंद्री से स्पर्श कर सकते हैं, ठंडा गर्म, अपने बच्चों को आलिंगन कर सकते हैं, अपने इष्ट मित्रों को छू सकते हैं, हक कर सकते हैं, प्यार महसूस कर सकते हैं. तो हमें इस शरीर का भी धन्यवाद देना चाहिए. यू शुड बी थैंकफुल टू ईच एंड एवरीथिंग व्हाट यू आर गेटिंग इट. आप जितना आभार प्रदर्शन करेंगे, जितना ग्रेटिट्यूड प्रदर्शन करेंगे, उतना आपको सब चीज और मिलते जाएगी. एवरी एक्शन हैज इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन. जो आप देंगे इस दुनिया को वही आपको रिपीट मिलेगा. आप जितना धन्यवाद देंगे उतना आपके काम के लिए भी थैंक्स आएगा. वरना हम यही कहते हैं, मैं इतना अच्छा काम करती हूँ, कोई मुझे पूछता ही ना है, कोई मेरा धन्यवाद ही नहीं करता है, कोई मेरा मानता ही नहीं है. तो ये वही है. क्यों? क्योंकि हमने किया नहीं है, हमने किसी को धन्यवाद दिया ही नहीं है, तो लोग हमें कैसे देंगे? हमने किसी के काम को सहारा ही नहीं है, हमें किसी अप्रिशिएशन ही नहीं किया, तो आज हमें अप्रिशिएशन नहीं मिल रहा है. बस दैट इज द थिंग. जो हम करते हैं वही हमें मिलता है. तो यू हैव टू गिव द वर्ल्ड व्हाट यू वांट. ठीक है, अफर्मेशंस भी वही है. शांत रहना है, मुझे स्वस्थ रहना है, मुझे प्रसन्न रहना है, मुझे शुद्ध होना है, मुझे ये अफर्मेशंस आप देंगे. आपको जो भी हैप्पी रहना है, मुझे दिन भर खुश रहना है, दिन भर प्रसन्न रहना है, आनंदित रहना है, तो यू गिव दिस अफर्मेशंस टू योरसेल्फ एंड यू विल बी, यू फील दैट थिंग एवरी डे. पूरा दिन आपको वो अफर्मेशंस, आपको सारा दिन अच्छा लगता रहेगा. वैदिक मैनिफेस्टेशन एंड टेक्निक्स, जो भी वैदिक मैनिफेस्टेशंस है, जो टेक्निक्स आपको बताई है, वो आपको फॉलो करनी चाहिए. कैसे? आपको आपको पूरा पैर मोड़ के आपको अपने आसन में, पद्मासन पे, या जो भी आपको आसन अच्छा लगता है, आप चेयर पे बैठिए, आप स्टूल पे बैठिए, आप दरी पे बैठिए, आप जमीन पर बैठिए, आप किस चीज़ पे बैठ के आप अपने आप कॉन्सेंट्रेट करिए, मन वचन काय को एकाग्र करिए. ये सारा वैदिक में बताया हुआ है. और फिर आप मैनिफेस्ट करिए कि आपको क्या चाहिए. ब्लू प्रिंट ऑफ योर डिजायर्स, आपके एक प्रिंट चलनी चाहिए आपकी आंखों के सामने पर, डिजायर कि आपके जो जो चीजें चाहिए आपको. फॉर एग्जांपल कुछ चाहिए आप उस चीज का, आपको एक 1 million rupees आपको चाहिए, आप उसको चेक बनाइए. यू आर हैविंग दैट चेक, यू गिव, कीप दैट चेक इन फ्रंट ऑफ योर गॉड. आप जहां पूजा करते हैं वहां रखिए, यू विल गेट दैट मनी. यू नो, व्हाटएवर यू थिंक यू गेट इट. अदर टेक्निक्स भी, और भी उसकी टेक्निक्स होते हैं. व्हाट डज लॉ ऑफ अट्रैक्शन से? वी अट्रैक्ट फ्रॉम द आउटसाइड, we resonate with on the inside. हम जो बाहर हमें चाहिए उसको अंदर पहले हमें मेडिटेट करना पड़ता है, अंदर चाहिए उसकी इच्छा करनी पड़ती है, उसके बाद ही आपको वो चीज़ मिल जाती है. What religion are you? उसका कोई मतलब नहीं है. Whosoever you are Muslim, you are Hindu, you are Sikh, you are Isai, you are Punjabi, you are whoever so you can get that thing. इसमें कोई बाज नहीं, कोई discrimination नहीं है. Law of attraction does not discriminate based on sex, race, religion, age, sexual orientation. Nothing, no, anyone can do this, anyone can get it. इतने से बच्चे से लेके बुजुर्ग 80-90 साल तक can fulfill their job. Got it? We are what we think. All that we are eyes with. जो कुछ हम हैं आज दिख रहे हैं, हमने जो चाहा, हमने जो मांगा, वही हम आज हैं. हमने जो कभी भविष्य में कल्पना की थी, वही सब आज हमें मिल रहा है. हम आज जो कुछ भोग रहे हैं, अच्छा भोग रहे हैं, तो भी अच्छा हमने को सोचा है. बुरा चाह, बुरा हमारे साथ हो रहा, तो हमने कभी बुरा सोचा होगा, इसलिए हमारे साथ बुरा हो रहा है. तो विथ आर थॉट्स वी मेक आर वर्ल्ड. भावना भव नाशिनी. हम जो भावना करते हैं उससे ही हमारे भव का नाश करते हैं. हम पहले भवन बनाते हैं, तो अपने ड्रीम में वो भवन हम यहाँ बनाते हैं, तब जाके वो भवन का आकार होता है. जैसे शाहरुख खान का जो मन्नत उसने बनाया, पहले उसने अपने ड्रीम में वो मन्नत को बनाया था, अपने घर को, उसके बाद वो साकार हुआ. तो जो आप बनाएंगे, भावना भव नाश, हमारे भव का नाश करने के लिए हमारी भावना इंपॉर्टेंट. व्हाट एवर यू आर थिंकिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. भावना है वेरी इंपॉर्टेंट है. Human energy field. We are also made up of atoms vibrating at certain frequency with our thoughts and emotions. हमारे आपने साइंस पढ़ा है, फिजिक्स पढ़ा है, यू नो एटम्स, और आपको ये सारी चीजें. अंकित जैन इज रिक्वेस्टिंग रिमोट कंट्रोल ऑफ योर स्क्रीन. कौन देखना जरा. These vibration determines our energy. An energy field which attracts situation, people and things in your life. As is the microsome is the macrosome. जैसा आप सोचोगे वैसे ही आपका बड़ा होगा. आप इतना छोटा सोचोगे ना, तो बीज के बारे में आप सोचोगे तो वृक्ष आपके सामने अपने आप खड़ा हो जाएगा. माइंड इज अ पावरफुल टूल. जो अपना माइंड है, इज अ पावरफुल टूल. बहुत हमारे को दिमाग को हम चलाते ही नहीं है, हम उसको वर्क ही नहीं करना सिखाते हैं, हम करते ही नहीं है. वी आर यूजिंग ओनली 2% ऑफ माइंड. आइंस्टाइन ने केवल 4.5% अपने माइंड को यूज करा था, पूरा 5 भी नहीं, ओनली 4%. तो सोचिए जब आइंस्टाइन ने 4% किया, तो हमने कितना यूज किया? हम यूज ही नहीं करना चाहते. और इसके लिए वो प्लेसिबो इफेक्ट होता है. प्लेसिबो इफेक्ट मतलब, अगर आपने सोच लिया, जैसे एक हस्बैंड वाइफ समझो पिक्चर देखने गए, और वाइफ का पेट दुख रहा था, तो उसने मेरा पेट दुख रहा, उसने अपने जेब में से एक चीज निकाली और अपने वाइफ को दिया, ये खा ले तो तेरा पेट दर्द ठीक हो जाएगा.
एंड शी एट दैट मेडिसिन और उसने वो क्या चबाना, खाना मत उसको, तो वो चबाते रहे और वो उसका पेट दर्द ठीक हो गया. वाई? उसने तो केवल अपनी बटन निकाल के तोड़ के दे दी थी, वो बटन चबाते रहे और उसका पेट दर्द ठीक हो गया. वाई? वो प्लेसिबो इफेक्ट, हमारे माइंड ने उसको एग्री कर लिया कि हमारे मुंह में दवाई है जिससे हमारा पेट ठीक हो रहा है. तो ये फेक अल्कोहल कैन मेक यू ड्रंक. फेक अल्कोहल से आपकी ड्रिंकिंग जो पावर है, जो आप खाने की लत है, पीने की लत है, वो भी छूट सकती है. विक्टोरिया यूनिवर्सिटी न्यूजीलैंड, ये उन्होंने प्रूफ किया था. टर्मिनली इल पेशेंट दैट स्पॉन्टेनियसली रिकवर, आप उनको ठीक कर सकते हैं. जैसे एक पेशेंट है, उसको बहुत बीमार है, बहुत डॉक्टर्स ने हाथ ऊपर कर लिया, वो ठीक ही नहीं हो सकता. अभी कई केसेस ऐसे आए हैं जो ठीक नहीं हो रहे थे, जिसको डॉक्टर ने बोल दिया ले जाओ इनको घर पे, अब नहीं बचेंगे. लेकिन उनके पेरेंट्स को घर लेके आए, उन्होंने कहा आप तो ठीक हो गए. डॉक्टर ने कहा आप तो बिल्कुल ठीक हो गए, यू आर ऑल राइट, यू आर वर्किंग 90% आप ठीक हो गए, कल 2-5% की बात है, यू आर रिकवरिंग. और वो रिकवर हो गए. कैसे? बिकॉज विल पावर स्ट्रांग. उनको प्लेसिबो इफेक्ट दिया गया. They told them, you are recovering, you are recovering, you are recovering. आप तो स्वस्थ हैं, आप तो स्वस्थ हैं, आप तो स्वस्थ हैं. And they recovered. Why? Because of this powerful mind, placebo effects. The people are getting two different types of energy. कैसे? Positive energy और negative energy. Two energies हैं. A person can get positive energy. कैसे? ये हम जो fruits खाते हैं, vegetables खाते हैं, जो हम पहले पत्तल के ऊपर खाना रख के खाते थे, इससे positive energy मिलती थी. ये एनर्जी फ्रूट सीटिंग वगैरह से पॉजिटिव. हमारे घर के सामने जो हरे पत्ते हम लगाते थे आम के, दिवाली के समय आप तोरण लगाते हैं, फूल लगाते हैं, इससे पॉजिटिव. आजकल क्या कर दिया लोगों ने, प्लास्टिक लगा के रखते हैं. प्लास्टिक में थोड़ी वो पॉजिटिव एनर्जी आएगी, जो नेचुरल है, जो प्रकृति में है, वो प्लास्टिक में नहीं है. प्लास्टिक की चीजें तो निगेटिव एनर्जी. हम इतने बड़े बड़े घर में गुलदस्ते लगाते हैं निगेटिव वालों के, तो दोज आर निगेटिव एनर्जी. It doesn't give you positive energy. In fact, वो हमारे घर की positivity को खत्म कर देते हैं. तो हमें ध्यान रखना चाहिए कि उनको पॉजिटिव एनर्जी को ग्रहण करने के लिए पॉजिटिव प्रकृति का उपयोग करें हर चीज के लिए. A person can be affected negative energy in the following ways. जो devil eyes होती है ना, जिससे हमें बुरी दृष्टि लग जाती है किसी की, हम कहते हैं नजर लग गई, अच्छा नहीं लग रहा. कभी आप बहुत अच्छे लगते हो, आपने बहुत अच्छा काम किया, हजार लोग आपकी तारीफ करते हैं, तो आप क्या हो जाते हो, एकदम कुमला आ जाते हो. अच्छा क्या हुआ, भी नजर से लग गई, बुरी दृष्टि लग गई. बोलते काक दृष्टि, काली पीछे गाड़ियों पे लिखा रहता है, काले मुंह वाले तेरा मुंह काला, बुरी दृष्टि वाले तेरा मुंह काला. तो ये बुरी दृष्टि होती है, जो हम लोग घर पे भी एक काला रिबिन टांग देते हैं, मटकी टांग देते हैं, नींबू मिर्ची टांग देते हैं. वाई क्यों टांगते हैं वो सब चीजें? पॉजिटिव एनर्जी लाने के लिए, बुरी एनर्जी निगेटिव एनर्जी को हटाने के लिए. अ पर्सन कैन बी अफेक्टेड बाय नेगेटिव एनर्जी इन फॉलोइंग वेज. आप हस्बैंड वाइफ जो झगड़े करते हैं, अनायासी फालतू बात करते हैं, कोई मतलब नहीं बहस करते रहते, तो यू विल गेट नेगेटिव एनर्जी. आप क्या अट्रैक्ट कर रहे हैं, नेगेटिव एनर्जी को अट्रैक्ट करते हैं. बिना मतलब के मत बोलिए, मौन रहिए, शांत रहिए, तो यू विल गेट पॉजिटिव एनर्जी. स्पेंडिंग टाइम विद नेगेटिवली अफेक्टेड पीपल, जो नेगेटिवली अफेक्टेड हैं, जो आपको अब्यूज कर रहे हैं, जो आपको आपके साथ अच्छा नहीं कर, जो आपको डीमोटिवेट कर, डोंट बी विद दैम, लीव दैट प्लेस. इफ यू कांट, शट योर माउथ, शट योर नोज, शट योर आईज. Cosmic energy healing is the process purifying all negative energies in the body is usually done by the gurus who have expertise in the taking the divine light. आपको इस चीज के लिए, हीलिंग के लिए, जो हमारे गुरु हैं जिन्होंने हमें सिखाया है, उनसे हम इस एनर्जी को हील कर सकते हैं और ले सकते हैं, और ये अपने चक्रास को एक्टिवेट कर सकते हैं. कितना समय हो गया? हाँ, मेरे पास सिर्फ 5-10 मिनट बाकी हैं. हमारे गुरुजी भी ज्वाइन हो गए हैं आज, जो योगा क्लास लेने वाले हैं. आपको काफी जय जिनेंद्र. योगाचार्य हमारे नवीन जी, डॉक्टर साहब. एक 5 मिनट में मैं अपना समाप्त करती हूँ, उतना समय मुझे दीजिए प्लीज, है ना. आई कंक्लूड नाउ एवरीथिंग. मैंने आपको सब बता दिया जो मुझे बताना था. अब हम ध्यान करेंगे, जो आप सबको ध्यान करना है. एक 10 मिनट के लिए आप अपनी ध्यान मुद्रा में आ जाइए, कंफर्टेबल पोजीशन पे आप बैठ जाइए. जो कुछ मैंने आपको दिखाया, हम उस चीज को फॉलो करेंगे और उस चीज को ध्यान करेंगे. आप महसूस करेंगे कैसे आपके अंदर पॉजिटिव एनर्जी आती है. ठीक है, आगे की और स्लाइड्स हैं, वो हम आपको, मैं आपको फॉरवर्ड कर दूंगी, तो आप उन स्लाइड्स को देख लीजिएगा. केवल एनर्जी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जो एनर्जी को मेजर करते हैं. जैसे कोई मंदिर में आप जाते हैं तो आप भगवान की मूर्ति में कितनी एनर्जी है वो मेजर करने के लिए भी इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं. ये रॉड होते हैं कॉपर के, जिससे आप मेजर कर सकते हैं इंस्ट्रूमेंट्स को. ठीक है, तो ये बता देता कि इसमें कितनी एनर्जी मूर्तियों में है. बड़ी बड़ी मूर्तियां हैं जो
बद्रीनाथ, केदारनाथ और सब जगह के मंदिरों में बहुत मूर्ति है, एनर्जी होती है. हमारे भी भगवान के जो गोमटेश्वर में बड़ी मूर्ति है, जहाजपुर में है, बड़ी बड़ी मूर्तियां, उनमें एनर्जी होती है कि रॉड इतनी भाग के दूर टूट जाती है, दूर चले जाती है, कि एनर्जी इतनी है कि वो रॉड भी नहीं माप सकते. तो ये माप करने के लिए, मेजर करने के लिए कॉपर रॉड्स होती हैं. आजकल यूनिवर्सल स्कैनर यूज़ करते हैं एनर्जी को मेजर करने के लिए. और इसी यूनिवर्सल स्कैनर का यूज़ मैंने अपने लिए भी किया था जब मैं नमोकार मंत्र का चैंटिंग करते थे. आई हैड डन पीएचडी ऑन नमोकार मंत्र एंड आई हैड अप्रूव्ड दिस थिंग बिकॉज जब मैं उन्होंने ये डॉक्टर अविनाश कुलकर्णी हैं, इज वास्तु शास्त्र वास्तु आरोग्यम के ये हेड हैं, और इन्होंने मेरा व्हेन वी वेंट टू मुंबई फॉर आर गेटिंग माय पीएचडी डिग्री एंड सबमिटिंग माय डिग्री, एट दैट टाइम उनके पास ये यूनिवर्सल स्कैनर था और उन्होंने पहले मेरा ऑरा लिया तो इट वॉज जस्ट 2 feet. You know, इतना वो देख रहे हैं आप कितने पास में है वो ऑरा के मेरे सामने. और व्हेन आई चैंटेड नमोकार मंत्र, क्लोज्ड माय आईज, वेंट इनटू माय मेडिटेशन प्रोसेस, और मेरा ऑरा आप देख रहे हैं कितना बड़ा हुआ, कितनी दूर जाके 9 feet ओपन हो गया. Why? Because that mantras, वो mantras से, वो meditation से, वो alpha wave हमारे body पे activate होते, हमारा aura clean हो जाता और वो इतनी दूर जाके उनका universal scanner open हुआ. Means आपका field इतना pure हो गया because of that mantras. तो हम जो मंत्र करते हैं, बहुत सारे mantras हैं, गायत्री मंत्र है, it's a powerful, most powerful mantra, गायत्री मंत्र. You can use that mantra, you can use Hare Krishna, you can use Mrityunjay mantra, you can use Om Namah Shivaya, any of the mantra you can sit and chant and you can get and you can receive the powerful energy of this universe. ये इंस्ट्रूमेंट का मैंने बताया आपको. मंत्रास मेडिटेशन से आप मंत्र मेडिटेशन का जो मैंने आपको बताया अभी, मंत्र मेडिटेशन करते हुए एनी ऑफ द मंत्रास यू कैन टेक, यू कैन चैंट ओनली ओम आल्सो. आप एक एक सांस में आप भरिए और ओम का उच्चारण करिए, नीचे से ऊपर तक सारे चक्रास को एक्टिवेट करिए आप, और आप अपनी पॉजिटिव एनर्जी आपको मिलेगी और आपके चक्रास पूरे एक्टिवेट हो जाएंगे. व्हाट इज मंत्र? मंत्र की डेफिनेशन मैंने इसमें आपको दी है कि रूट संस्कृत मंत्र है. मन मीन्स थिंक और मानस, एंड ट्राई मीन्स टू प्रोटेक्ट. जब आप मन से किसी चीज को ध्यान करते हो तो वो मंत्र आपको प्रोटेक्ट करता है, आपको कोविड, जैसे आप अभी वैक्सीन लगा रहे हैं ना कोविशील्ड और ये, तो ये मंत्र भी आपके लिए एक शील्ड के समान, एक प्रोटेक्टिंग चक्रास आपके आजू बाजू बना देते हैं, आपके आसपास में एक फील्ड, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड बन जाती है जिससे आप प्योर हो जाते हैं. और जब आप अब्यूसिंग लैंग्वेज बोलते हैं, बहुत हार्श साउंड करते हैं आप, तो ये साउंड से क्या होता है, ये पानी का जो ग्लास है वो भी स्कैटर्ड हो जाता है, पूरा पानी. तो आप सोचिए ये साउंड का कितना इफेक्ट पड़ता है. आप जब अच्छे से बोलते हैं, रिदम में बोलते हैं उस चीज को, तो आप बहुत अच्छे तरीके से अपना कर सकते हैं. इसका वॉइस का भी इफेक्ट पड़ता है हमारा सब चीज़ों पे. ये जापान के जो एक साइंटिस्ट है, उन्होंने किया था पानी में, जब मंत्र ने नहीं किया था तब उसका एक पिक्चर लिया था क्रिस्टलाइज करके, तो इट वाज लाइक दिस बिफोर प्रेयर वाज ऑफर्ड. ये प्रेयर के ऑफर करने के पहले वाला पिक्चर है पानी का, कर दिया उसमें रोज, तो फिर के बाद ये क्रिस्टल लिया तो तब फुल क्रिस्टल उसका पानी का बना. और उस पर अगर संस्कृत प्रेयर डाली आप, जो हमारे संस्कृत के मंत्राज होते हैं, तो इतना ब्यूटीफुल क्रिस्टल उसका बनता है. तो हमारा जो ये बॉडी है ये, और जब हमने उस पानी पे अब्यूज लैंग्वेज किया, गालियां दी, तो इतना गंदा पिक्चर बना. तो आप देख के ये पानी के ऊपर कैसा इफेक्ट पड़ा है, ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये डॉक्टर्स कह रहे हैं, बड़े बड़े जिन्होंने इस चीज को रिसर्च से, कि हमारा भी इसी तरीके से बॉडी जो है, 70% ऑफ द बॉडी इज प्रेजेंट इनसाइड आवर बॉडी, एंड व्हेन वी चैंट दीज लैंग्वेजेस, व्हेन वी चैंट दीज मंत्रास इन उसका इफेक्ट हमारे बॉडी पे इतना होता है और हमारी बॉडी का कॉन्फिगरेशन करता है जो सबको देख अच्छा लगता है. कई बार आपको ऐसा लगता है ना, जैसे एक क्या आपको लगता है वाओ, इसके साथ ऐसा लगता है मिलते रहे, बैठते रहे, बोलते रहे, बातचीत को देख के मूड खराब हो जाता है, मतलब आपका आभा मंडल उससे मैच नहीं हो रहा है. तो ये इस तरीके से हमारा आभा मंडल प्योर कर देता है मंत्रास से, मेडिटेशन से आपका आभा मंडल प्योर हो जाता है. डॉक्टर हर्बर्ट मैनसन ने भी इन काफी सारे शोध ग्रंथ पब्लिकेशन है इसी के ऊपर, उन्होंने लिखा है काफी सारा ये. बिकॉज मेडिटेशन से क्या होता, प्रेयर से क्या होता, क्वाइट एनवायरमेंट में, कंफर्टेबल पोजिशन में आप बैठे, रिपीटेशन ऑफ प्रेयर आप करते हैं, पॉजिटिव एटीट्यूड, फ्री ऑफ थॉट्स करते हैं, तो ड्यूरिंग मेडिटेशन ओवरऑल मेटाबॉलिज्म हमारे बॉडी का स्लो हो जाता है. फॉर इंस्टेंस हार्ट ब्रीदिंग रेट, हार्ट रेट है, ब्लड प्रेशर है, सब स्टेबलाइज हो जाता है, ब्लड प्रेशर नीचे हो जाता है. तो ये सारे चीज़ें हमारे साइंटिस्ट ने प्रूव कर दिया है.
ठीक है ना, पावर ऑफ मंत्र, जो हम मंत्र बोलते हैं वो मंत्र खत्म नहीं हुए हैं, वो इस ब्रह्मांड में आज भी हैं। हमारे हजारों साल से जो ऋषि मुनि ने जो ओमकार ध्वनि की है, जो दिव्य ध्वनि हमारे परमात्मा की खिली है, वो आज भी इसमें मौजूद है। और हम जब सुबह उठ के ध्यान करते हैं तो हम ये EPW वेन्स के बारे, डब्ल्यू वेन्स का मैं बता दूं, आइंस्टाइन पैन वेव्स है जो हमारे इस पृथ्वी पे जो अभी चल रहा है, कहीं भूकंप आ रहा है, कहीं फ्लड आ रहा है, कहीं बाढ़ हो रही है, कहीं ये अभी जो प्राकृतिक आपदा इतनी आ रही है, ये हमें कोरोना का इतना हो रहा है, तो वाई? बिकॉज हमने कहीं ना कहीं इनका दिल दुखाया है। किसका? मुख जानवरों का। कहीं ना कहीं हमने बहुत पेन किए हैं, बुचर्ड एनिमल्स जो ये देखे इन्होंने, ये डॉक्टर मैडम मोहन बजाज ने, डायरेक्टर ऑफ जनरल इंटरनेशनल साइंटिफिक रिसर्च वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन ने, उन्होंने प्रूफ किया है कि हमने जब किसी इंसान को, किसी जानवर को, किसी मुख प्राणी को कष्ट पहुँचाया है, तो उसकी जो रुंदन होता है, जो क्रंदन होता है, उससे पूरा पृथ्वी हिल जाता है। और आज हमको वही माइक्रो ऑर्गेनिज्म रुला रहा है, क्यों? हमने कल उनको नुकसान पहुंचाया तो आज वो हमें नुकसान पहुंचा रहा है। एवरी एक्शन हैज इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन, हम कहते हैं ना, यही कर्म है जो हम और इसको शुद्ध करने वातावरण शांत आ सकते हैं ना, वो कारण मंत्र का, जैसे बताया मैंने इसमें लिखा है कि इट वाज विश्व धर्म परिषद में 27/11/1997 में अप्रूव हो गया था मंत्रों का, तब ये हमारा विश्व में शांति, उसके वाइब्रेशंस होते हैं और वो ये एंटी पैन वेव्स क्रिएट करते हैं, तो ये हमारे इधर से विश्व शांति हो जाती है मंत्रों के द्वारा। नमोकार मंत्र मैंने पढ़ा था, उसका मीनिंग है, नमोकार मंत्र में किसी एक पर्सन को नमस्कार नहीं किया गया, कि मेरे भगवान को, आदिनाथ भगवान को, जो इस फ्रेम में फिट होते हैं उन सब परमेश जी को नमस्कार है। अरहंत सिद्ध, जो सिद्ध पुरुष, उसमें राम भी, हनुमान भी, सब आ जाते हैं उन सिद्ध पुरुष में। आप जब ये नमोकार मंत्र अपने मंदिर, हमारे यहाँ डेली TMU में चैंटिंग होता है सुबह शाम, तो आप जब सुने तो डोंट थिंक ये जैन का है, इसमें कोई भगवान, ये एनोनिमस, We don't know who has written this. अनादि निधन मंत्र है और इसमें अर्ध भगवान में अपने सिद्ध पुरुष की कल्पना कर सकते हैं, जो आपके सिद्ध पुरुष हैं। अरंत में आप उनकी कल्पना कर सकते हैं जिन्होंने अष्टकर्मों को नाश किया है, घातिया कर्मों को नाश किया, उनकी कल्पना कर सकते हैं। आचार्य, उपाध्याय और साधु में आप अपने गुरुओं की कल्पना कर सकते हैं और उनको नमस्कार कर सकते हैं। किसी का नाम इस मंत्र में नहीं है, ये व्यक्ति वाचक नहीं है, ये गुणवाचक मंत्र है। ब्रेन वेव्स पे इसका इफेक्ट पड़ता है नमोकार मंत्र का। टाइप्स ऑफ ब्रेन वेव्स, इसमें अब टाइम नहीं है, मैंने इसलिए सारा इसमें लिखा हुआ है, हमारे डॉक्टर साहब आ गए हैं इसलिए मुझे ये वेव, बीटा वेव, थीटा वेव्स, गामा वेव्स पे इफेक्ट करता है। कॉस्मिक एनर्जी थीटा वेव से जो हमारे अंदर हील होता है, उससे हमें हीलिंग होती है। मंत्रों का जाप आप मुंह से कर सकते हैं, बोल के कर सकते हैं, दैट इज कॉल्ड वैखरी, उपांशु यानी विस्परिंग करके कर सकते हैं, मानसिक यानी मेंटली अंदर आप सोच सकते हैं, दैट इज मानसिक जाप। ये कई इतने लोग हैं जिन्होंने बोला है कि मुझे इस मेडिटेशन से बहुत अच्छा लगा, मैक्रोफेरिनी है या फॉरेन के जो इतने बड़े बड़े लोग हैं जिन्होंने मंत्रास को एडॉप्ट किया है, एल्बर्ट ब्रुश फोर्ड है जो ओनर ऑफ फोर्ड कंपनी, उन्होंने भी लिखा कि चैंटिंग हरे कृष्ण हरे ड्रामा वगैरह से मुझे उसको भी गेन कर सकते हैं, दैट कम्स अंडर द कॉस्मिक एनर्जी, वो भी एक वैश्विक और एनर्जी है सूरज की रोशनी, और हम अपने सारे चक्रास को एक्टिवेट कर सकते हैं, मूलाधार चक्र, स्वादिष्ठान चक्र, मणिपुर चक्र, हृदय अनाहत चक्र, विशुद्ध प्राज्ञा चक्र, स्वस्थता चक्र, यूनिवर्स की एनर्जी को नीचे से ऊपर तक के आप उसको फ्लो करिए और यहाँ सहस्त्रार चक्र में ला के आप उसको ब्लास्ट करिए। ये आपको मैंने इसलिए पिक्चर दिखाया कि आप जब ध्यान करेंगे 5 मिनट का, तब आपको ये एनर्जी नीचे से ऊपर सारे चक्रास को एक्टिवेट करती हुई ले जानी है। ये टेल बोन पे नीचे हमारा मूलाधार चक्र होता है, ठीक है, ये सारा मैंने इसमें लिखा है, कौन से चक्रास में कौन सा कलर होता है, फर्स्ट चक्र रेड, ऑरेंज, येलो, ग्रीन, ब्लू, इंडिगो एंड वायलेट, दीज आर द 7 चक्रास रिटन हियर, और उससे कौन सी बीमारियां चक्र भी ये कलर का ही करने होती है। We don't have time, otherwise I would have told you everything. Colors का क्या इसका definition है? और कलर से आते हैं तो काम, blue color, green color, सारे colors के जो लिखे हैं इसमें सारी बीमारियों को हील करने के इन कलर का हमें काम पड़ता है। परमेश्वर के लिए कलर अपने आपको हील कर सकते हैं। ये चक्रास हम अपने आसपास ऐसे कलरफुल चक्रास बनाते हैं। सो मच, आपको ध्यान कराते हैं, हम आएंगे ध्यान के स्टेट में, आप एक 5 मिनट डॉक्टर साहब दीजिए, बस मैं ध्यान करा के आपको माइक है। आप सब लोग आंख बंद करके
5 मिनट्स के लिए प्लीज बैठ जाएंगे। आप अपना वीडियोज ऑन कर सकते हैं, आप ध्यान करेंगे, मैं देखूंगी आप लोग को, आप लोग कैसे ध्यान कर रहे हैं, आप सब अपना वीडियो ऑन कर सकते हैं, ठीक है। अपनी आंखें बंद कर लीजिए, क्लोज योर आईज। वॉट एवर इंस्ट्रक्शंस आई एम गिविंग, जस्ट फॉलो दोज थिंग, डोंट ओपन योर आईज, योर आईज, सिट काम, शांति से बैठ जाइए, कंफर्टेबल पोजीशन में बैठिए जिसमें आप रिलैक्स हों, उस पोजीशन में आप बैठ जाइए। सारे शरीर को ढीला करिए, रिलैक्स योर फीट, काफ मसल्स, घुटनों को रिलैक्स करिए, थाई मसल्स को रिलैक्स करिए, अपनी बैक, अपना फ्रंट एब्डोमेन रिलैक्स, हार्ट रिलैक्स, हैंड्स, आर्म्स, पाम, फिंगर्स, नेक रिलैक्स, फेस रिलैक्स, आपका ब्रेन रिलैक्स, नथिंग यू हैव टू थिंक, शांत रहिए बस। अपनी सांसों को आते जाते देखिए, ब्रीथ इन, गहरी गहरी सांसें लीजिए, सांसों पे कॉन्सेंट्रेट करिए, सांस ले रहे हैं, सांस छोड़ रहे हैं। इन सांसों को लेते समय आप अगर अपने परमात्मा का ध्यान करते हैं तो उन सांसों में 1000 गुना ज्यादा शक्ति बढ़ जाती है। फॉर एग्जाम्पल, मैंने सांस लिया, आप उसमें नमो अरिहंत ताड़म करके जैसे मैंने सांस ली उसको होल्ड करिए, नमो सिद्धाणम करके छोड़ दीजिए, नमो हरियाणा में सांस लिया। यू डोंट हैव टू स्पीक, आई एम स्पीकिंग। आप अपने अंदर हरे कृष्णा भी ले सकते हैं, हरे रामा भी ले सकते हैं, ओम नमः शिवाय भी कर सकते हैं, गायत्री मंत्र का भी मेंटल में ध्यान कर सकते हैं, आप अपनी श्वासों में आते जाते कोई भी मंत्र का ध्यान कर सकते हैं। आपके जो श्रद्धा पुरुष हैं, आपके जो ईश्वर हैं, आपके जो परमात्मा हैं, उनका ध्यान अपने श्वास में करते रहिए, श्वास को छोड़ते रहिए। जब हम ध्यान करते हैं तब हम अल्फा स्टेज में पहुंच जाते हैं, अपने ब्रीदिंग से कनेक्ट करके। गहरी सांस लीजिए, गहरी सांस छोड़िए, गहरी सांस लीजिए, गहरी सांस छोड़िए। अपने प्रभु का धन्यवाद, हे प्रभु आज का दिन मुझे दिया, उसके लिए आपके चरणों में कोटि कोटि नमन, कोटि कोटि वंदन, कोटि कोटि प्रणाम। सबका मंगल हो, सबका मंगल हो। हे भगवान, मैं सभी जीवों को क्षमा करती हूँ, मैंने किसी जीव का दुख पहुंचाया हो, किसी को कष्ट पहुंचाया हो, किसी के प्राणों का विघात किया हो, किसी को किसी की निंदा की हो, किसी की आलोचना की हो, तो मैं उन सब जीवों से क्षमा याचना करती हूँ। ये जीव मुझे क्षमा करें, मैं उन सब जीवों को क्षमा करती हूँ, क्योंकि एक बार हमें हमारे पिता दोष, मात्र दोष, यदि हमने अपने माता पिता का कभी कहीं दिल दुखाया है तो हमें आज जो चीज मिलनी चाहिए वो नहीं मिलती है। इसलिए हम सबसे पहले सब जीवों से क्षमा याचना करें, सबको क्षमा, सबसे क्षमा, उत्तम क्षमा। इसके बाद सबका आभार प्रदर्शन करें, हे भगवान जितने भी जीव इस दुनिया में हैं, जिन्होंने मेरे ऊपर परोक्ष में या प्रत्यक्ष में उपकार किया है, मैं उन सब जीवों को धन्यवाद देना चाहती हूँ, सबका आभार प्रकट करना चाहती हूँ, सबको धन्यवाद, सबको धन्यवाद, सबसे प्रेम और वात्सल्य, किसी से कोई बैर नहीं, कोई राग नहीं, कोई द्वेष नहीं। आसन स्थिर तो मन स्थिर, पूर्व दिशा उत्तर की ओर हमें बैठकर ध्यान करना चाहिए। जब हम ध्यान में बैठते हैं
तो अपने चारों प्रकार के आहार का त्याग, चारों प्रकार की कषाय का त्याग, क्रोध मान माया लोभ राग द्वेष सब का त्याग, पांच पापों का त्याग, हिंसा झूठ चोरी कुशील परिग्रह, ये पांच पापों का त्याग करके अपने शरीर पर जो परिग्रह है केवल वही परिग्रह का मैं भागीदार, बाकी सारा परिग्रह जो मेरा विश्व में फैला हुआ है, बैंक बैलेंस उन सबका अभी फिलहाल के लिए त्याग, सब चीजों का त्याग, हम निर्मुक्त होकर निर्मोह होकर जब ध्यान करेंगे तभी हमारे अंदर ये वैश्विक एनर्जी ग्रहण होगी। जिस प्रकार हम पात्र को साफ कर कर दूध उसमें लेते हैं, उसी प्रकार अपने इस शरीर रूपी पात्र को, अपनी आत्मा को, अपने मन वचन काय को क्लियर करेंगे बुरे कर्मों से, उसके बाद हम अपने शरीर में वैश्विक एनर्जी को ग्रहण करेंगे। हे भगवान, मैं अपने मन को वचन को काय को शुद्ध करती हूँ, मेरे मन वचन काय शुद्ध हो जाएं। हे प्रभु, अब मैं विश्व की सारी सकारात्मक ऊर्जा को अपने मस्तिष्क से अपने सारे शरीर में प्रवेश कराना चाहती हूँ। हे भगवान, विश्व की सारी सकारात्मक ऊर्जा एकत्रित होकर संगठित होकर मेरे मस्तिष्क से मेरे सारे शरीर में प्रवेश करे, ऐसी मैं भावना करती हूँ, ऐसी मैं कल्पना कर रही हूँ। और आपने जो पिक्चर देखा था कि विश्व की सारी सकारात्मक ऊर्जा एकत्रित होकर आपके मस्तिष्क पे शावर हो रही है, आ रही है, पूरे शरीर में वो वैश्विक एनर्जी, वो यूनिवर्स की एनर्जी, वो परमात्मा ईश्वर की एनर्जी आपके सारे शरीर में फैल रही है, नख से शिक तक, ऊपर से नीचे तक, सारे शरीर में फ्लो हो रही है वैश्विक एनर्जी, आपके सहस्त्रार चक्र को एक्टिवेट कर रही है, आपके पूरा ब्रेन, आपका इंटेलेक्चुअल पावर, आपके मेमोरी सब स्ट्रांग हो रहा है। हमारा सहस्त्रार चक्र एक्टिवेट हो गया है, एनर्जी हमारे आज्ञा चक्र को एक्टिवेट कर रही है, दोनों आईज के बीच में हमारा आज्ञा चक्र है, थर्ड आई केवल ज्ञान दृष्टि, पिट्यूटरी ग्लैंड वहां होती है जो हमारे सारे बॉडी के फंक्शंस को रेगुलर एक्टिवेट करके चलाता है, वो हमारा एक्टिवेट हो गया है। हमारी पांचों इंद्रियां स्ट्रांग हो गई है, चक्षु इंद्री, कर्ण इंद्री, रसना इंद्री, स्पर्शन इंद्री, सारी इंद्रियां मजबूत हो गई हैं। हमारी एनर्जी मस्तिष्क से आज्ञा चक्र से हमारे गर्दन में, हमारे कंठ में, हमारे ट्रेवल कर रही है, आपके सारे शरीर में अंदर आपके हार्ट के पास आ गई है, आपके हार्ट पे आपके जो वेंट्रिकल्स है, ऑरिकल्स है, पंपिंग हो रहा हार्ट का, वो आपके एनर्जी के द्वारा आराम से हो रहा है, कोई ब्लॉकेज नहीं, ब्लड सर्कुलेशन परफेक्टली हो रहा है, हमारी हार्ट बीट रेगुलेटेड है, एनर्जी इज फ्लोइंग टुवर्ड्स आवर लंग्स, हमारे लंग्स ब्रीदिंग इनहेलिंग एक्सहेलेशन बहुत अच्छे से हो रहा है, प्योर एनर्जी हमारे लंग्स में विश्व की सारी फिल हो गई है, ऑक्सीजन की कहीं कोई कमी नहीं है मेरे सारे शरीर में, एनर्जी नीचे ट्रेवल हो रही है स्टमक की ओर, मेरा पाचन तंत्र मजबूत हो रहा है, मेरे पेट में जठराग्नि जिससे जो भी मैंने खाना खाया है वो सारा पाचन मेरा मजबूत हो रहा है, सारा फूड डाइजेस्ट हो गया, नीचे लिवर किडनी स्प्लीन सारा रेगुलेट हो रहा है, सारा फिल्ट्रेशन एक्सक्रीटरी सिस्टम अच्छे से फिल्ट्रेशन पूरा हो रहा है, सारी गंदगी मेरे सारे शरीर से यूरिन और स्टूल के थ्रू बाहर फिका जाएगी, पसीने के द्वारा रोम रोम से टॉक्सिन्स बाहर निकल रहे हैं, सारी एनर्जी मेरे नीचे अब मेरे पैरों की ओर, मेरे जांघों में, मेरे घुटनों में, मेरे घुटनों का दर्द भी गायब हो गया है, मेरे काफ मसल्स की पिंडलियों का दर्द भी मिट गया है, पंजों में वो एनर्जी आ गई है, सारे शरीर में वो एनर्जी फिल हो गई है, रोम रोम 72,000 नाड़ियां होती हैं हमारे शरीर में, एक एक रोम एक एक कतरा मेरा विश्व की सकारात्मक ऊर्जा से भर गया है, मेरा सारा शरीर हल्का महसूस हो रहा है। आप अपने दोनों हाथ को
रब करिए, दोनों हाथ को रब करिए, आप महसूस करेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड आपके हाथ में पास में। अब दोनों हाथ को दूर ले जाइए, दोनों पाम्स को आपके दूर, फिर पास लाइए, फिर दूर ले जाइए, फिर पास लाइए, फिर दूर ले जाइए। आप फील करेंगे एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड, आपको चिपकाना नहीं है दोनों पंजों को, हाथों के दोनों, बस बीच में रखिए। आप महसूस करेंगे एक भारीपन, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड आपके बीच में आ गई है, हाथों के बीच में। आर यू फीलिंग दैट एनर्जी? ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है जो आपने ध्यान के माध्यम से क्रिएट किए हैं। अब मैं भगवान से कहूंगी मुझे शांत रहना है, मेरे अपने सबकॉन्शियस माइंड को मुझे सजेशंस देने हैं कि मुझे क्या करना है। मुझे शांत रहना है, मुझे शांत रहना है। दोनों हाथों को आप ऐसे ही कॉन्सेंट्रेट करके रखिए, दोनों को चिपकाना नहीं है, दोनों पंजों को सामने। मुझे शांत रहना है, मुझे शांत रहना है, मुझे शांत रहना। शांतो हम, शांतो हम, शांतो हम, शांतो हम। मैं स्वस्थ हूँ, मुझे स्वस्थ रहना है। स्वस्थ हो हम, स्वस्थ हो हम, स्वस्थ हो हम। जहाँ भी आपका दर्द है, वो ऊपर की वैश्विक एनर्जी, जो कॉस्मिक एनर्जी आपके शरीर में आई है, उस जगह उसको ले जाइए और वो आपका हील कर रही है, ऐसा महसूस करिए। आपका सारा शरीर का दर्द मिट जाएगा, वो पेन से आप रिलैक्स, मुक्ति पा जाएंगे। स्वस्थ हो हम, स्वस्थ हो हम, स्वस्थ हो हम। आप अपने ऑटो सजेशंस दीजिए अपने माइंड को, मैं स्वस्थ हूँ, मैं मस्त हूँ, मैं स्वस्थ हूँ, मैं मस्त हूँ, मैं प्रसन्न हूँ, मैं इस वैश्विक एनर्जी पर, इस ऊर्जा को पाकर मैं प्रसन्न हो गया हूँ, मैं आनंदित हो गया हूँ, मैं आनंदित हो गया हूँ, मैं आनंद हूँ, मुझे आनंद की प्राप्ति हो गई है। आई एम द पावरफुल सोल, मैं एक पावरफुल सोल हूँ, मैं एक पावरफुल सोल हूँ, मैं सौभाग्यशाली आत्मा हूँ, मैं सौभाग्यशाली हूँ, मैं सौभाग्यशाली हूँ, मैं प्रसन्न हूँ, मैं प्रसन्न हूँ, मैं प्रसन्न हूँ। मैं इस पवित्र ऊर्जा को ग्रहण करके, पवित्र ऊर्जा को ग्रहण करके शुद्ध हो गया हूँ। मेरा मन, वचन, काय तीनों शुद्ध हो गया है। मैं शुद्ध हूँ, मैं शुद्ध हूँ। शुद्ध हो हम, शुद्ध हो हम, शुद्ध हो हम, शुद्ध हो हम। प्रसन्न हो हम, प्रसन्न हो हम, प्रसन्न हो हम। पवित्र हो हम, पवित्र हो हम, पवित्र हो हम, पवित्र हो हम। शांत हो हम, शांत हो हम, शांत हो हम, शांत। सो हम, सो हम। हे भगवान, हे परमेश्वर, जैसे आप हैं वैसे ही निश्चय से मेरी भी आत्मा शुद्ध है। ध्यान जब भी होता है, जब ध्यान ध्याता और ही करना भी मैं तो ठीक। हेलो, कब हुआ? अभी हुआ। अच्छा, सबको मेरी आवाज आ रही है? ओके, तो आपने ध्यान किया जब आवाज आई मेरी? सब ध्यान चल रहा था तब तो आई ना, है ना? चलिए, अच्छा, तो वो लास्ट में जो किया था, जो हैंड की नहीं आई, तो आपको 30 times रब करके उस एनर्जी को आपको पूरे सारे शरीर में लगाना था। यही एनर्जी का लास्ट मेरा था आज का। और ओवर टू आर आकाश को मैं हैंड ओवर करती हूँ। आकाश हमारे नेक्स्ट गेस्ट को इनवाइट करेंगे आज के लिए, वेलकम करेंगे। थैंक यू सो मच, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू सो मच मैम फॉर द वंडरफुल सेशन एंड इन्फॉर्मेटिव सेशन। Now I would like to request our next speaker, Dr. Naveen Jain. Ji. मैं आप लोगों को डॉक्टर नवीन जैन के बारे में कुछ बताना चाहूंगा। योगाचार्य डॉक्टर नवीन जैन जी ने 1994 में योग व प्राकृतिक चिकित्सा का अध्ययन विवेकानंद केंद्र बेंगलोर से किया था। आपने मंगलायतन यूनिवर्सिटी जी मंगलायतन यूनिवर्सिटी अलीगढ़ में रहकर 2 वर्ष योग का अध्ययन कराया
आप योग के माध्यम से 28 वर्षों से अपनी सेवाएं दे रहे हैं। आपके मार्गदर्शन में 400 से अधिक सेमिनार व शिविर संपन्न हुए हैं। विशेष शिविर गुजरात भूकंप के बाद तनाव मुक्त जीवन जीने की कला बताई। नागपुर मेंटल हॉस्पिटल में 100 से अधिक मरीजों को ठीक कराया। बद्रीनाथ हिमालय में ध्यान योग शिविर तथा एलन कोटा देश से स्कूल समाज में लाखों युवाओं को तनाव मुक्त नशा एवं मुक्त शाकाहार युक्त कराया। आपको इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में कई अवार्ड भी प्राप्त हुए तथा इन्होंने छत्तीसगढ़, झारखंड एवं मध्य प्रदेश में अहिंसा की यात्रा भी निकाली। मैं स्वागत करना चाहूंगा योगाचार्य डॉक्टर नवीन जैन जी का। सर, ओवर टू यू। जी जी, आवाज आ रही है? जी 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 सर, आ रही है डॉक्टर। जी आ रही है। चलिए, जय जयंत्र। आप तो हो गए थे और सबको ले गए थे बाहर, ध्यान के प्रभाव में ऐसा ही होता है। और बहुत अच्छा है कि जब हम खुद डूबते हैं तो दूसरे डूबते चले जाते हैं। और बहुत ही दुनिया के सारे त्योहार ऐसे होते हैं, इंडिविजुअल संप्रदाय के होते हैं, चाहे जैन धर्म का हो, बौद्ध का हो, कृष्ण का हो, महावीर का हो, हिंदू का हो, जैन का हो, चाहे सिखों का हो, मुस्लिम का हो, चाहे क्रिश्चियन का हो, चाहे विश्व कोई त्योहार हो, लेकिन एक त्योहार आज ऐसा है जो वसुदेव कुटुंब की ओर ले जाता है, ये योग का त्योहार है। अपनी निधि जो खो गई उसको अपने द्वारा ही खोजा जाना है। तो वही आप अपनी निधियां बता रहे थे कि कैसे चक्रों से, मूलाधार से और इनसे मन के पार जाने की जो यात्रा है वो कैसे हम पा सकते हैं। और महर्षि पतंजलि बड़े वैज्ञानिक तरीके से इनको डिफाइन किया अष्टांग योग के रूप में। उसमें आसन को उन्होंने नंबर 3 पर रखा और पूरी दुनिया में लोगों ने आसन को योग समझा और बाबा जी के आने के बाद लोगों ने चिकित्सा को योग समझा कि योग से ट्रीटमेंट भी होता है। ये ऐसा ही है जैसे गंगा निकल रही गंगोत्री से और चली जा रही है इलाहाबाद और बनारस दूर दूर तक, तो रस्ते में यहाँ जिसको गंगा मिलती है लगता है ये गंगा है क्या? नहीं, ये गंगा नहीं है, गंगा निकल के बह रही है यहाँ से, लेकिन प्योर जो है वो गंगोत्री से आई है। तो ऐसे योग दो शब्द जो है जो जोड़ता है, भाई परिवार को, देश को, विश्व को जो जोड़ने का काम करता है और जो भेद रखता है कि हम अलग हैं लेकिन एक हैं, जो सोल हमारे जो हमारे भीतर है वो तुम सबके भीतर है। तो उनको जो तैयार किया महर्षि पतंजलि ने, तो बहुत अद्भुत है। एम नियम काफी, क्योंकि इतना शिक्षक वर्ग जुड़ा हुआ है इससे पूरे विश्व का, और भगवान वीर के नाम से तीर्थंकर युटी है और इसका अपना नाम पूरे दुनिया में है। और डॉक्टर अर्चना जी ने ये बहुत सुंदर रूपरेखा बनाई और मेरा प्रोग्राम ने, क्योंकि टाइम का बड़ा अभाव था सुबह का, लेकिन टाइम, क्योंकि सभी जानते हैं कि योग का मजा ब्रह्म मुहूर्त में है, सुबह से ही प्रोग्राम चल रहे हैं, काफी टाइट शेड्यूल आज रहे हैं और, लेकिन ये टाइम आपको रखा। हालांकि कहते हैं योग खाली पेट करना चाहिए, तो मैं ये जानता हूँ क्योंकि खाली तो नहीं होगा लेकिन दिमाग से, लेकिन अभी ध्यान से अपन खाली हो गए होंगे। तो मैं कुछ ऐसी चीजें कराऊंगा जो आप खाली पेट नहीं है तो अभी कर सकते हैं। तो यम नियम इसके दरवाजे हैं, द्वार है। यम यानी मरते दम तक हम नशा नहीं करेंगे, मांस भक्षण नहीं करेंगे, शराब नहीं पिएंगे, ऐसी चीजें जो हमें अंदर से बाहर की ओर ले जाती हैं, तो वो यम, यम यानी यमराज तक मरते समय तक। यम नियम यानी नियम यानी सीमित समय के लिए, ये मैंने तैयार किया अपने शब्दों में। हालांकि अहिंसा, सत्य, अस्तेयाच, ब्रह्मचर्य, ऐसे इसके 10 दरवाजे में बताए हैं। जिनको हम फर्स्ट हमने अहिंसा रखा। अब अहिंसा क्यों रखा आप कल्पना कर सकते हैं, अहिंसा को इतना प्योर क्यों किया, अहिंसा को पतंजलि में पहले क्यों रखा। हमारी जो हम जिस पर मैं काम करता हूँ, फाउंडर हूँ अहिंसा योग फाउंडेशन का, हम लोग अहिंसा को धर्म को, अहिंसा परमो धर्म, अहिंसा ही परम धर्म है और अहिंसा ही सब धर्मों का सार है। तो यम नियम नंबर 3 पर आसन, क्योंकि आप शिक्षक वर्ग में आपको एकदम उठाते थे हाथ पे चलाना कर दूंगा तो क्या होता, आपके हाथ पांव तो घूम जाएंगे लेकिन दिमाग आपका चलता रहेगा। तो जब तक आपका दिमाग स्थिर नहीं होगा, जिसको महर्षि पतंजलि कह रहे हैं योगक से चित्त वृत्ति निरोधा, जो चित्त को स्थिर करे वो योगी है। योग वशिष्ठ कह रहे हैं योगा कर्म से कौशलम,
इस संसार में अपने कर्म करते हुए जो कुशलता से निकल जाए वो योगी है। भगवान श्री कृष्ण कह रहे हैं ये कर्म योगी के रूप में नव प्रकाश डाला, 18 अध्याय भगवत गीता में उन्हें योग से भरे हुए हैं पूरे, अद्भुत है। उनने जो योग का दर्शन दिया गीता के माध्यम से और उन्हें जीने की जो कला सिखाई मस्ती से झूमते हुए संगीत के साथ, अद्भुत है। और यम नियम आसन, तो आसन को उन्होंने 4 प्रकार का बताया, बैठने वाले जो मैं बैठा हूँ, खड़े होने वाले हम खड़े होकर जो आसन करते हैं, पीठ के बल जो आसन करते हैं, पेट के बल आसन करते हैं, 4 प्रकार के आसन होते हैं। और आसन यानी जिसमें हम सुखपूर्वक, अभी जैसे डॉक्टर अर्चना जी आपको ध्यान करा रही थी, तो हम सुखपूर्वक बिना शरीर को बिना मूवमेंट को हिलाए बैठ सके। शरीर हिलन 2 घड़ी बोलते थे पहले, ये घड़ी अपनी 2 घड़ी चलती थी, ये एक घड़ी 24 मिनट की होती, 2 घड़ी। तो हमारा शरीर हिले ना, तो यम नियम आसन, नंबर 4 पर प्राणायाम, प्राणों को बैलेंस करना। आपको विस्तार से नॉलेज होगी, हमारी 3 मुख्य नाड़ियां होती हैं, ईड़ा, पिंडला और सूक्ष्मा, और सूक्ष्म तो पूरे शरीर में जो रक्त का प्रवाह हो रहा है, और इसके साथ अगर हम ऑक्सीजन लेती है, तो आयुर्वेदा में 3 मुख्य बीमारियां वात, पित्त और कफ। वात यानी ज्वाइंट के पेन, पित्त यानी आपकी पेट की बीमारी, पित्त भड़कता है, डाइजेशन गड़बड़ जाता है, और कफ यानी जो आपकी आज महामारी में कोविड में जो कफ की लोगों ने तकलीफ झेली है फेफड़ों की कफ के द्वारा। तो वात, पित्त, कफ ये तीनों बैलेंस होते हैं, बैलेंस करना। पूरा संसार ने कहा कि आप गहरी श्वास लीजिएगा, डीप ब्रीदिंग, गहरी श्वास लीजिए, तो श्वास छोड़िए। कितना प्रयोग कराए, श्वास लीजिए, श्वास छोड़िए, अस्पतालों में हमने प्रयोग कराए कोविड वालों को, मुंह से नाक से लीजिए, मुंह से छोड़िए, लंग्स इंप्रूव करिए, लंग्स इंप्रूव करिए, ये सारा ये बताया गया। इससे क्या होता है, जितनी आपकी गहरी और लयबद्ध श्वास होगी उतना आपका मन शांत और विचार स्थिर होंगे। शुभ में अपन अभ्यास करते हैं अनुलोम विलोम का, भस्त्रिका का, प्राणायाम का, कपालभाति का, एक समय आता है आपको कोई अभ्यास नहीं करना, रिलैक्स, नेचुरल तरीके से श्वास को देखना। और प्राणायाम के बारे में जैसे ही बताया था, 7 चक्र, हालांकि चक्र 6 हैं, 7 ब्रह्मरंध है, सार है जो परम अवस्था की ओर ले जाता है, यो एक नाद है, चक्र है मूलाधार, जिसका मूलाधार चक्र एक्टिव नहीं होता है ना, उसको बहुत सारी प्रॉब्लम होती है नीचे की, फिर नाभि के नीचे पेडू, ये बीमारी विशिष्ट महिलाओं की बीमारी की जड़ है ये पेडू, यहां से महिलाओं को कितने रोग होते हैं, अच्छी अच्छी स्वस्थ महिलाएं कितनी तकलीफ में एक टाइम पर आ जाती हैं। तो स्वादिष्टान मणिपुर यानी मणि के समान है, जैसे मणि होता है ना सांप के पास, ऐसे नाभि चक्र मणि के समान, जिसका ये एक्टिव हो गया उसको मणि मिल गई, मणि वो मणि नहीं सांप वाली, वो तो एक ये मणि तुम्हें मुक्त कर देगी, ओम का नाद सुना देगी, ओम का नाद तुम्हारे भीतर बिना साउंड के आवाज आती है। मणिपुर अनाहत विशुद्धि आज्ञा, ये प्यूटरी ग्रंथि आज्ञा चक्र, ये अद्भुत है, ये थायराइड के पास, आज लोग थायराइड का इलाज करा रहे हैं, ये आप प्रयोग तो करें, अद्भुत करें, ये मास्टर ग्रंथि हमारी, ये एक्टिव होती है। अभी डॉक्टर साहब आपका कोई माइक बार बार बंद हो रहा है, आपका म्यूट हो रहा है बार बार, माइक आपका म्यूट हो रहा है बार बार, बोलते बोलते आपका बंद हो रहा है माइक। मुझे आपकी आवाज आ रही है? हाँ आपकी भी आवाज आ रही है, आते आते बीच में रुक जा रही है, बार बार आपका माइक अपने आप म्यूट हो रहा है, थोड़ा ध्यान दीजिए, किसी को आपने दिया तो नहीं है ना कंट्रोल, तो वो म्यूट तो नहीं कर रहा बार बार। जी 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 जी, ध्यान रखे प्लीज। हाँ कंटिन्यू। तो जो जिब्बा को टच होता है तालू से, लमोकार मंत्र में, तो जिब्बा जब टच होता है तालू से, तो हमारा ब्रह्म रन एक्टिव होता है,
अपन बोलते हैं अड़ा, बोलो अड़ा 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 अड़ा। तो जिब्बर टच होता है तालू से, हम भ्रामरी का जो प्रयोग कराते हैं आज बताएंगे वो आपको, तो इससे एक्टिव होता है। तो यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, यानी जो पुल होता है इस पार से उस पार ले जाना, ब्रिज, ऐसे ये इस पार से उस पार ले जाने का जो मार्ग है वो प्रत्याहार है, यानी बहिरंग योग से अंतरंग योग की ओर। फिर धारणा, ध्यान और समाधि। धारणा ने बहुत सारी चीजें, बहुत सारे सब्जेक्ट, सिंपल सब्जेक्ट, आप हिंदी इंग्लिश कई सब्जेक्ट आपके सामने रखे हुए हैं, ये सिंपल भाषा में धारणा है। आप एक पर आ गए कि मुझे इंग्लिश ही पढ़ना है, हिंदी ही पढ़ना है, एक पर रुक गए, फोकस किया, वो ध्यान है, और ये भूल गए कि मैं क्या पढ़ रहा हूँ, उसमें खो गए, समाधि। ये सिंपल मैंने बताया, अब अपन थोड़ा प्रयोग करते हैं, और प्रयोग में मैं आपको लेके आता हूँ सूक्ष्म व्यायाम की ओर। यू आर रेडी? क्योंकि मुझे सभी लोग दिख नहीं रहे अभी, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा था कि आप वीडियो ऑन कर लीजिए तो आप मुझे दिखेंगे कि आप ध्यान कर रहे नहीं कर रहे, वीडियो बंद करके तो ध्यान। रवि जी भी शायद नागपुर के, डॉक्टर मजा हुआ बोला आपने, बोलते ना आपने गागर को, सागर को गागर में भर दिया, इतना अच्छा आपने सागर भी दिया। और जी थोड़े से देखे मेरे को चौंके, सूक्ष्म व्यायाम की ओर मैं चलूंगा, पैरों को फैला लीजिएगा, यस, क्योंकि मुझे ही योग का सेशन स्पेशल रखा है आसन को लेकर है, तो आज क्योंकि योग दिवस का दिन है, हाँ आप फैला लीजिए दोनों पैरों को। जी मैं फर्स्ट स्टार्टिंग करूँ सूक्ष्म व्यायाम से। सूक्ष्म व्यायाम तैयार किए थे धीरेन ब्रह्मचारी जी ने, बहुत काम किया सूक्ष्म व्यायाम पर, इंदिरा जी के गुरु थे, और अद्भुत चीजें हैं, तो मैं चाहूंगा आप इस पर ध्यान दें। तो जीवन में ज्वाइंट आपके पूरे बॉडी के खुले रहेंगे, सुबह उठते ही ये काम आपको करना चाहिए, और खट्टी चीजें खाना बिल्कुल बंद कर दें, इनको ज्वाइंट पेन होता है। कोई इमली नहीं, अचार नहीं, अमकलिया नहीं, आम भी बहुत हानि करते हैं। देखिए फर्स्ट टोस्ट, सेकंड पंजा, आगे लें जोर से, पीछे, आगे, आगे दबाएं, पीछे, आगे, खिंचवाएगा नाभि तक, ये नाभि खिसक जाती है कई लोगों की, अभी तो ये नहीं पता है कि मेडिकल साइंस में नाभि खिसकने का कोई इलाज नहीं, रोग है वो नहीं होंगे। आगे आगे पीछे खींचे, दोनों पैरों को खोल लें इस प्रकार, दोनों पैरों को फैला लें इस प्रकार, ऐसे फैला लें। मेरी स्क्रीन अगर बड़ी कर सकते तो बड़ी कर दीजिएगा तो काफी और क्लियर रहेगा। दोनों पैर फैलाए, हाँ इसको घुमाना है हिल से, खिलाई भाई, वेरी गुड, खिलाओ भाई, एंटी क्लॉक भाई, दाएं से वाएं, वाएं से दाएं। मैं ये प्रोग्राम आपका गार्डन में ही लेता, लेकिन काफी धूप हो चुकी थी, अपना ध्यान नी पर, घुटनों पर, घुटनों को टाइट लूज करेंगे, नी को टाइट लूज करें, घुटनों को आराम से एक एक पैर को लेंगे, फर्स्ट एंड सेकंड घुमाएंगे पूरा, क्लॉक वाइज पूरा घुमाएं, क्लॉक वाइज, एंटी क्लॉक वाइज, दाएं से वाएं, वाएं से दाएं, छोड़ दें, दूसरे पैर को लें इस प्रकार, घुमाए क्लॉक वाइज, पूरा घुमाए क्लॉक वाइज, एंटी क्लॉक वाइज, छोड़ दें,
दोनों हाथ इस प्रकार फंसना है जंगाओं के नीचे, थाई के नीचे, एक एक पैर को लेंगे, 1 2 3 3 2 1। ये आपका साइटिका की जो समस्याएं कई लोगों को होती है, ये नस आपकी कभी नहीं दबेगी, इसका आप अभ्यास करते रहिए। 3 3 2 1 3 2 1 1 3 2 1 1 2 3 3 2 1 छोड़ दें। अब बहुत सिंपल बता रहा हूं आपको, दोनों पैरों को फैला लीजिए, दोनों पैर फैला लीजिएगा, यस, दोनों हाथ इस प्रकार लीजिएगा, चपकी, इससे आपकी पूरी मांसपेशियों में शरीर के खिंचाव आता है, ठीक है, चले, आराम आराम, खिलाओ भाई, क्लॉक वाइज एंड एंटी क्लॉक वाइज, दाएं से वाएं, वाएं से दाएं, आराम से छोड़ दीजिएगा, आराम से वापस आइए, दोनों पैर सामने, अंगूठे अंदर, मुट्ठी बंद, नाव चलाना है, नौ का संचालन, ये बहुत ही सिंपल सरल विधियां हैं जो आप और एक दिन की औपचारिकता का मात्र समापन ना हो, ये सिंपल चीजें आप नियमित कर सकते हैं। छोड़ दें, दोनों पैरों को फैला लें, अपन ने सबके पैर बहुत पड़े, जैसे अभी बात आई कि सारी एनर्जी हमारे भीतर है, आज अपन को अपने ही पैर पड़ना है, दोनों हाथ पंजे के पास और माथा घुटने के पास, ठीक है ना, श्वास खाली कर तो नीचे जाएंगे, श्वास लेते वापस आएंगे, क्योंकि खजाना जो अपने भीतर है, आत्मम स्वर्णम गच्छामि, ठीक है, ऐसे हाथ लें, करें दूसरी साइड से, बहुत बढ़िया, आराम से वापिस, रिलैक्स, दोनों पैरों के स्पेकाल लाएं, लाइक दिस बटरफ्लाई, आराम से, छोड़ दीजिए, आती पालती मार, अगर ये सिंपल दिख रही है, जैसे बट वृक्ष होता है ये छोटा होता है, वृक्ष बड़ा होता है, ऐसी सूक्ष्म व्यायाम की चीजें हैं ये, निमित अगर आप अभ्यास देंगे इनको तो ये पूरा आपको बॉडी के ज्वाइंट खोलना सुबह से चालू कर देंगे। ट्विस्टिंग, दोनों हाथ पीछे पीछे देखेंगे, पीछे साइड देखना, आराम से वापस, लेग दिस, मुट्ठियों को टाइट लूज करें, अंगूठे अंदर मुट्ठी बंद, कलाई,
पूरा घुमाएंगे क्लॉक वाइज, कलाई को घुमाना है। जो लोग बहुत ज्यादा मोबाइल चलाते हैं, लैपटॉप कंप्यूटर, विशेषकर विद्यार्थी बच्चे, उनकी कलाई में फिंगर्स में तकलीफ बढ़ जाती है, ये आप आराम से करें। हाथ दोनों हाथ फैलाएं ऊपर नीचे, उंगलियां फैली हुई, घुमाए क्लॉक वाइज, एंटी क्लॉक वाइज, छोड़ दें। दोनों हाथ कंधों पर कोहनियों के लिए लग दें। लाइक दिस इस प्रकार रखें, घुमाएंगे कंधों को, सांस लेते ऊपर और छोड़ते नीचे। सांस लेते ऊपर छोड़ते नीचे। क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। आराम से करते जाए, दोनों हाथ आराम आराम से। दोनों हाथ बाजू में इस प्रकार सिंगल है, सिंगल साइड क्लॉक वाइज, एंटी क्लॉक वाइज। दूसरे साइड से क्लॉक वाइज, एंटी क्लॉकवाइज, दाएं से वाएं, वाएं से दाएं। दोनों हाथों से क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज। आराम से दोनों हाथ कमर पर इस प्रकार, गले को आराम से आगे पीछे करेंगे। जिनको नेक पेन है, गले में दर्द रहता है, वो आगे नहीं झुकाएंगे। दोनों हाथ कमर पर, रीढ़ की हड्डी सीधी, सांस भरते हुए पीछे और सांस खाली करते हुए आगे। सेकेंड लेफ्ट सेंटर राइट सेंटर, लेफ्ट सेंटर राइट सेंटर, लेफ्ट सेंटर राइट सेंटर। अब गले को दाएं बाएं मूव करना, बहुत आराम से करें। काफी लोग गलत तरीके से सोते हैं, इससे गले में बहुत तकलीफ बढ़ती है। सोते समय फिर जो पोस्टर होता है, इतना रंग होता है मोबाइल चलाते समय, नेक में तकलीफ बहुत बढ़ती है। इस प्रकार देखिए, आराम आराम से करें। आराम से घुमाएंगे गले को क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज। अपना ध्यान अपनी आंखों पर, आंखों जोर से बंद करना, टाइट लूज। टाइट लूज। आंखों को, पुतलियों को अपन एक्सरसाइज में लेंगे, जो त्राटक लिए बहुत ही अच्छा, मन बहुत एकाग्र होता है और आंखों को बहुत आराम मिलता है। देखें ऊपर, देखें नीचे, बिना सिर को हिलाओ, अप डाउन,
राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट घुमाएंगे आंखों को चारों दिशाओं में क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज जोर से बंद करें पुनः खोलें अपना ध्यान दोनों हाथ कानों के पास निचले कान खींचेंगे खेचे ऊपर का ये हमारे पॉइंट हेड है मोड़े पांच उंगलियां पांच इंद्रियों पर अंगूठा कान पर एक आंख पर नाक पर ओंठ पर चिन्ह पर ये पंच इंद्रिय कहलाती है स्पर्श रसना ग्रहण चक्षु कर्ण और छठा मन अति इंद्रिय तो इनको दबाना है मुंह से मुंह को फुलाना है हवा खाली करके और सबको रोक के रखना इससे जिनका मुंह पिचक जाता है ना झर्रियां जाती है कुछ नहीं आएंगे एकदम बढ़िया फर्स्ट क्लास रहेगा देखें ठुड्डी को सीने से लगाना चिन्ह को चेस्ट से और सांस को रोक के रखना मुझे देखे तो दौड़ रहा है आराम से वापिस फिर से करें इसको आराम से वापिस दोनों हाथों में घर्षण हाथों पर पूजा के स्पर्श आंखों पर चेहरे पर सारे शरीर में कहीं कोई दर्द कोई तकलीफ नहीं रिलैक्स एनी फीलिंग्स प्लीज अभी कैसा लग रहा है आपको अभी छोटा सा प्रयोग जो अपन ने किए सूक्ष्म व्यायामों के इसमें कैसा फील हो रहा है आपको अच्छा लग रहा है डॉक्टर बहुत अच्छा है हल्कापन आ रहा है हाँ बहुत अच्छा जी इसके बाद मैं सेकंड ले रहा हूँ आपको भोजन के बाद ये आसन आसन तो बहुत सारे हैं 84 आसन लेकिन मैं चाहता हूँ कि जो अगर आपने कुछ ग्रहण भी कर लिया है लाइक दिस नेम वज्रासन वज्रासन भोजन के बाद ये आसन आपको थोड़े टहल के बाद करना चाहिएगा और वज्रासन के साथ में अगर किसी घुटने में तकलीफ है एक तो डॉक्टरों ने आजकल सबके घुटनों को सबका समझा समझा के डर बैठ गया है सबको घुटनों का बहुत डर है और बहुत अच्छे और ये बड़ी परेशानियां आज देश में हो रही हैं तो मैं चाहता हूं कि थोड़ा सा आप इसका अभ्यास करें और ये अगर गैप आता है या कुछ तो ये इस टाइप की कोई चादर नैपकिन ऐसा नीचे रख ले नीचे बैठना इस प्रकार और मैं आपको करा रहा हूँ जो आज हमने कोविड में इस बार बहुत कराए थे लोगों को सत्संग आसन ये बहुत ही फायदेमंद थे और मंडूक आसन जो इसमें होता है वो जिनको डायबिटीज वगैरह है पैनक्रियाज की प्रॉब्लम नहीं होती बहुत फायदा मिलेगा ठीक है ना देखें पहले तो सिंपल सत्संग आसन दोनों हाथ ऊपर सांस खाली करते हो नीचे ये खाली करना है ना सांस भरते हुए पीठ ऊपर सांस खाली करते हुए नीचे सांस भरते ऊपर रिलैक्स फर्स्ट सेकंड एक हाथ पेट पर इस प्रकार दूसरा ऐसा सांस खाली करें सांस लें अगर कुछ खाया हो तो ज्यादा नीचे ना जाए है ना खाली पेट रहेगा मुट्ठी बन दो है ना
लास्ट में रुकने का अभ्यास बढ़ाना है, और इसका अपोजिट योग में विशेषता है कि हम जो भी योग की क्रिया कर उसका अपोजिट जरूर करना चाहिए। तो इसका अपोजिट जो है वो फर्स्ट है उष्टासन। देखें दोनों हाथ इस प्रकार पीछे, ठीक है। इसका सेकंड है उष्टासन का, दोनों हाथ एड़ियों के पास लग दो। जो कर सकते हैं वो करें। आराम से वापस। और नंबर तीन पर है सुप्त वज्रासन, यानी पीछे पूरा लेट जाना। तो जिनको L4 L5 में तकलीफ हो ज्यादा ना कहे, लेकिन ये है ये आसन करने से आपको स्लिप डिस्क, लो बैक पेन, इसमें तकलीफ कभी नहीं होगी, है ना। आराम से वापस, आराम से वापस, क्योंकि बहुत शॉर्ट समय में अपन को ये सब करना है। प्रशिक्षण का तो कोई अभी समय भी नहीं है और मूड भी नहीं है, लेकिन ये चीजें अगर आप विधि पूर्वक करते हैं तो ये छोटी छोटी चीजें आपको शरीर को रोज हल्का कर देंगी। और ध्यान रखना, जीवन में सूत्र है पहला सुख निरोगी काया। अभी आपने कोविड देख लिया कोरोना काल में कि शरीर स्वस्थ होना कितना जरूरी है। इम्यूनिटी बढ़ाओ योग के द्वारा, इसके द्वारा सारी बातें यही हो रही हैं भाई। हम इसका प्रयास है, वृक्ष लगाओ। अब मैं तो जो कि यहाँ पर जिस जगह पर हूँ, यहाँ ऑफलाइन ही मेरा प्रोग्राम था एक्चुअली, तो मैं योगा डे के लिए छत्तीसगढ़ में हूँ, तो मैं कुछ चीजें आपको प्रकृति के साथ बता रहा हूँ। और इसके फायदे फिर आप जब नेचर के साथ करते हैं तो इसके बहुत फायदे मिलते हैं। मैं हाल में लेता आपका प्रोग्राम, लेकिन काफी तो प्रकृति जो होती नेचर, अगर नेचर के साथ ये सारी चीजें करते हैं तो उसका मजा कुछ और होता है। सबसे पहले तो दो चीजें बीमारी के मुख्य होती हैं। आज अधिकांश लोग जो गए हैं तो उसका मुख्य कारण एक तो है डर, भय। और जीवन में अगर मृत्यु का भय है तो आप कभी स्वस्थ और सुखी नहीं हो सकते। तो सबसे पहले मृत्यु को स्वीकार कर लो कि हमारे जीवन साथी है। यमराज तक साथ चल रही है और ये हमारे साथ है। ये अगर अपने मानसिक रूप से खुद को फिट मान लिया तो मृत्यु के भय से हम मुक्त हो जाएंगे। सेकंड, योग में सूत्र है अनुशासन। तो योग का नियमितता और अनुशासन, डिसिप्लिन हो और नियमितता हो, यानी गैप ना हो। कहते ना करत करत अभ्यास के जलमति सुजान और रसरी आवत जाते सिल पे पड़त निशान। जैसे सिल पे कुएं से पानी भरते हैं तो निशान पड़ जाता है, ऐसी जब आप नियमित अभ्यास करते हैं तो ये सारे आसन आप करने लगते हैं। लेकिन आसन अकेला योग नहीं है। अब योग के अपने अगले चरण पर आ गए हैं। यम नियम आप समझ लिए, खान पान यानी जैसा खाओ अन्न पियो पानी वैसी हुई वाणी। तो जैसा आपका खान पान होगा वैसा आपका जीवन होगा। अभी आपने यह सुना कि हम संवेदनाओं को लेकर कितना इफेक्ट पड़ता है, कोई जीवों को लेकर, सबको लेकर लेते हैं। चौथा क्रम आता है प्राणायाम का, अनुलोम विलोम। एक ऐसा शब्द है जो आज घर घर में पहुंच गया है, लेकिन कपालभाति, क्योंकि दिन का समय है, धूप में ज्यादा की नहीं जाती है, खाली पेट की जाती है, भस्त्रिका है, तो मैं छोटे छोटे का प्रयोग अलग होता है कपालभाति में। रविशंकर जी का भस्त्रिका प्रयोग वो अलग प्रकार से करते हैं आर्ट ऑफ लिविंग के माध्यम से। आनापान सती योग के द्वारा वो नासा दृष्टि से ही श्वासों का प्रयोग कराते हैं, श्वासों का प्रयोग सब कराते हैं। ओशो के यहाँ आचार्य रजनीश के यहाँ उनने ध्यान को बहुत डेवलप किया वर्ल्ड में, और वो भी एक जैन परंपरा से निकल के उनने इसको वर्ल्ड ऑफ प्रसिद्ध किया। तो
उनने डायनामिक के तरीके से इसके प्रयोग सब में लिए हुए हैं। डायनामिक उन्होंने हर जगह श्वासों के प्रयोग लिए और जी, और अवधूत बाबा ने भी इसको बहुत शिव योग की माध्यम से प्रयोग किया। जग वासुदेवन तो अक्सन की चर्चा करते ही रहते हैं। मेरा भारत में जितना भ्रमण हुआ, कश्मीर टू कन्याकुमारी, भारत के सभी आश्रम में जहां जा पाया, मैंने देखा सारी चीजें घूम फिर के श्वासों पे अटक रही हैं। और श्वास जब तक आपके जीवन है तब तक श्वास है, और श्वास गई तो आपकी जीवन की आस ही गई। जीवन में श्वास बहुत जरूरी है, स्वस्थ श्वास होना चाहिए। तो उसके लिए कपाल भाती का सबसे बढ़िया प्रयोग है। तीन प्रकार की होती है, स्पीड वाली, मध्यम वाली और स्लो वाली। तो स्पीड जो होती है वो एक सेकंड में दो बार, यानी एक मिनट 120 बार होना चाहिए। क्या करते हैं इसमें, आपको श्वास खाली करना है, कपाल यानी मस्तिष्क, भाती यानी धौं, ऐसे आपको लगातार फूंकना है, नाक से श्वास बाहर फेंकना, पेट अंदर जाएगा। देखें प्रयोग उसका दोहराता है। तो श्वास बाहर होती जाएगी, पेट अंदर होता जाएगा। तो ये प्रयोग आपको फर्स्ट करना है। ये कभी भी आप खाली पेट करिएगा, बहुत आनंद आपको आएगा। सेकंड है भस्त्रिका, इसके पहले कर लीजिएगा, श्वास भरिए, छोड़िए, और सेकंड जी वाली कर सकते हैं। ऊपर गए, मुट्ठी बांधी, ये सारे खुल जाते हैं। और एक प्रयोग होता रेचक पूरा कुंभक, फिर होता वंदों का। ये बड़ी साधना का मार्ग है, लेकिन अगर आप इसमें चले गए तो आपकी एक तो लाखों कोई महत्वपूर्ण इसलिए आपको पता होना चाहिए कि आपकी एक एक किडनी 5-5 लाख की है, लीवर 80-80 लाख में ट्रांसफर हुए हैं, फेफड़े की कितनी कीमत है आपने देखी, कितने कीमती होते हैं फेफड़े, ऑक्सीजन कितनी कीमती होती है, चारों ओर जो वृक्ष लगे हुए हैं इनकी क्या कीमत है। जब ये इतने कीमती हैं, एक एक घुटने 10-10 लाख 5-5 लाख में ट्रांसफर हो गए, वो भी वैसे नहीं मिल रहा जैसे मिलना चाहिए। जब ये इतने कीमती है तो तुम्हारा शरीर कितना कीमती है, और तुम्हारा शरीर जब इतना कीमती है तो तुम्हारी आत्मा कितनी कीमती है। आप कल्पना कर सकते इस चीज को, ये मनुष्य पर्याय जिसमें जन्म लिया है ना। लोग अक्सर बोलते थे मुझे कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होता कोरोना, मैं नहीं डरता किसी से, वैसे मरने की बात करते, जब मौका आएगा डर गए घबरा गए। ये बात सच है कि आत्मा कभी नहीं मरती, लेकिन बेमतलब अकाल मरण भी ठीक नहीं है। तो मैं ये प्रयोग आपको करा रहा हूं, अनुलोम विलोम का, लैंग्वेज नाशी का मुद्रा, एक ये होती है और एक ये होती है, आप कोई भी ले लीजिएगा। दूसरा हाथ ज्ञान मुद्रा में घुटने का, लेग दिस, राइट से श्वास लें और लेफ्ट से खाली करें, लेफ्ट से श्वास लें राइट से खाली करें। इनहेल एक्सहेल, श्वास रोकना नहीं है, अभी लेना है छोड़ना दूसरी साइड से, जिससे सांस खाली करें उससे श्वास लेंगे। स्टॉप प्रैक्टिस, रिलैक्स, आंखें बंद, दोनों हाथ ज्ञान मुद्रा में, ध्यान मुद्रा में, पहली उंगली टच अंगूठी से भी कटी सीधी, आंखें बंद, आई क्लोज,
सांसों को रोकने का, ये मैं छोटा सा आपको प्रयोग बता देता हूँ, आपके जीवन में बहुत काम आएगा। जब हम श्वास खाली करते हैं, अंगूठा अंदर रखें मुट्ठी बंद रखें, श्वास खाली करते हैं पेट अंदर जाएगा, ठुड्डी को चिन्ह से लगाएंगे, रेचक पूरा कुंभक के उपयोग। आपने जीवन में ये भी कर लिया, जीवन में आपको लंग संबंधी कोई रोग नहीं होंगे। देखें पेट अंदर, ये हमने लॉक कर लिया, ताला लगा लिया, रोकना है। श्वास लेंगे पेट फूलेगा फिर रोकेंगे। आराम से वापिस फर्स्ट सेकंड चेस्ट का, ठीक है, श्वास खाली करेंगे सीना अंदर जाएगा रोकेंगे। श्वास भरेंगे सीना खुलेगा रोकेंगे। आराम से वापिस। नंबर तीन, अपना ध्यान शोल्डर पर, श्वास खाली करेंगे कंधे नीचे आएंगे रोक के रखेंगे। आराम से वापस श्वास लेंगे कंधे ऊपर को उठेंगे रोक के रखेंगे। आराम से वापस तीनों श्वासों को एक साथ करना, ये कहलाता पूर्ण योगिक क्रिया। पेट सीना, पेट अंदर सीना अंदर, कंधे डाउन, है ना, ये आपको अभ्यास करना, ठीक है। श्वास खाली करेंगे रोक कर रख, वापिस तीनों को एक साथ करेंगे, श्वास लेंगे पेट फूलेगा सीना फूलेगा कंधे उठेंगे रोक के रखेंगे। आराम से वापस हाइलाइट के बंद होते हैं, सब बंद होते हैं, ये अभ्यास अगर आपने सीख लिया, लेकिन किसी सदगुरु के मार्गदर्शन सीखना, ये मोर बेनिफिट, बहुत फायदेमंद है। जनरली लोग इनको इस प्रकार से नहीं बताते हैं टीवी पर सोशल मीडिया पर, ये सीखना पड़ते हैं पर्सनली, समझना पड़ते हैं, टाइम देना पड़ता है, ठीक है ना। अब पर्सनल लोगों की प्रॉब्लम भी बहुत सारी होती है जो सबके सामने नहीं पूछ सकते हैं, तो पर्सनल पूछकर भी उनका समाधान आप पा सकते हैं। देखें फिर से श्वास खाली करेंगे पेट अंदर सीना अंदर कंधे नीचे। आराम से वापिस श्वास भरेंगे पेट फूलेगा सीना फूलेगा कंधे ऊपर। आराम से वापिस एंड रिलैक्स। इसके बाद अपन आते हैं भ्रामरी पर। भ्रामरी क्या है? छोटा सा भौरा, उससे ली भ्रामरी, जब अपनी शक्ति को पहचानता लकड़ी के दरवाजे में छेद कर देता, बड़े बड़े दरवाजे में छेद करता है भौरा। वही भौरा जब शक्ति को नहीं पहचान फूलों में बैठ जाता है, और कहते हैं कि सुबह फूल खिलते हैं भौरा बैठता है रस पीता है, रस में लीन हो जाता है, संकरी में खो जाता है, और शाम को फूल बंद हो जाते हैं फूल ढलते ही, और उसी के अंदर वो कमल में भौड़ा अपने प्राणों का अंत कर लेता है, उनको छेद नहीं पाता, भेद नहीं पाता। ऐसी योग परंपरा के आचार्य गुरुवर कहते हैं कि हमारे अंदर अनंत शक्ति है, जिसकी अभी बात हो रही थी, उन शक्ति को पहचाना। अगर वो शक्ति प्रकट हो सकती है तो हम बड़ी बड़े संकटों से पार हो सकते हैं, है ना। जन्म जरा रोग जो तीन बीमारियां हैं, जन्म की बीमारी, बार बार जन्म लेना, बार बार मरना, और बुढ़ापा,
ये तीन मुख्य बीमारियां होती हैं, एक जन्म, एक मरण और एक जन्म, इनसे थोड़े हमारे प्रयोग करता ठीक है। तो देखें डीप ब्रीदिंग, दोनों हाथों को इस प्रकार रखें जो आपने अक्सर देखे हो कि बाबा जी कराते हैं, इस प्रकार रखें, अंगूठे को कान के पास लाएं, नाक से गहरी सांस लें, डीप ब्रीदिंग, गहरी सांस, डीप ब्रीदिंग, गहरी सांस, रिलैक्स, आराम से वापिस आए। तीसरा प्रयोग भ्रामरी का है, जिब्बा टच तालू से, जो अभी बताया था नमकामन को लेके, है ना, कि वो जिब्बा अड़ामे टच होता है, तो इस प्रकार रखें दोनों हाथ घुटनों पर, और लमकामन भी ओम से ही बना हुआ है, आ उ और मा, है ना, ओम की ध्वनि से ही प्रभु की वाणी खड़ी है, जिब्बा टच तालू से, ओंठ बंद, आंखें बंद, गला सीधा, गड्डी सीधी, गहरी श्वास, डीप ब्रीदिंग, गहरी श्वास, डीप ब्रीदिंग, गहरी श्वास, सारा ध्यान श्वासों के पास, नाभि के पास, ना श्वास लेना है ना श्वास छोड़ना है, आती जाती श्वासों का अवलोकन करना है, कि ध्वनि को हमारे पास दोहराएंगे, ओ ओंकार की ध्वनि को अपने भीतर फील करें, अनुभूत करें कि मैं शरीर में रहता हूं, मैं शरीर नहीं हूं, जैसे तिल में तेल है, जैसे लकड़ी में अग्नि है, जैसे दूध में घी है, मां के प्रदेश है, जहां आत्मा है वहीं परमात्मा हमारे भीतर है, तो अनुभूत करें पवित्र ऊर्जा को, सोल को, एनर्जी को, साइंस, विज्ञान, अध्यात्म, सब अपने अपने शब्दों में इसकी व्याख्या करता है, यह अनुभूति है तुम्हारे भीतर की, ना यहाँ संप्रदाय है, ना धर्म है, ना ईश्वर है, ना कुछ नहीं, तुम हो, जम के अस्तित्व को पहचानो, अनुभूत करो कि मैं सुखी हूं, स्वस्थ हूं, स्वस्थ था स्वस्थ रहूंगा,
संसार के प्रत्येक प्राणी सुखी हो, स्वस्थ हो, सभी का मंगल हो, ऐसी भावना के साथ जहां बैठे हैं। मैं एक छोटा सा प्रयोग आपको, क्योंकि काफी देर से आप सुन रहे हैं, सवासन का कराऊंगा। उसको बोलते हैं योग निद्रा। सवासन यानी DRT हम लोग वैज्ञानिक भाषा में बोलते हैं, डीप रिलैक्सेशन टेक्निक, गहरा विश्राम पहुंचाने की कला, जो कई घंटों की नींद कुछ मिनटों में करती है। तो अपने स्थान पर लेट जाएंगे आराम से, सवासन में बिल्कुल सो जाएं, दोनों पैरों को फैला लें, दोनों हाथों को फैला लें, बिल्कुल छोड़ दें शरीर को ढीला, लेट जाएं, मेरी आवाज पर ध्यान दें, अपने मोबाइल को कानों के आसपास या लैपटॉप को वहां रख लें जिससे आपको आवाज आ सके। बिल्कुल लेट जाएंगे, शरीर बिल्कुल शिथिल, कुछ मिनटों में आप फ्रेश हो जाएंगे, अभी ऊर्जावान, दोनों मुट्ठी बंद, मेरी आवाज पर ध्यान देंगे। शरीर को पहले टाइट करना है, फिर लूज करना है, आंख बिल्कुल नहीं खोलना, लेट जाए सुविधा पूर्वक, मरते हुए जैसे मरा हुआ व्यक्ति होता है, सवासन यानी मरा हुआ व्यक्ति का आसन होता है सवासन। मेरी आवाज पर ध्यान दें, पैरों को खींचेंगे, टाइट योर टोस, टाइट योर हील, टाइट योर कॉफ मसल, टाइट योर नी ज्वाइंट, टाइट योर थाई मसल, टाइट योर बेस्ट, जोर से खींचे पैरों की उंगलियों को, एड़ियों को, पिंडलियों को, घुटनों को, जंघों को, कमर को जोर से खींचे, मुंडी खींची हुई, पेट अंदर गहरी सांस, टाइटन टाइटन टाइटन, रिलैक्स, ढीला छोड़ दें, मुट्ठी को खोल लें, पैरों को खोल लें, आंखें बंद, शरीर बिल्कुल शिथिल, बिल्कुल ढीला, रिलैक्स, मेरी आवाज पर ध्यान देंगे, रिलैक्स योर टोस, रिलैक्स योर हिल, आपका शरीर का एक एक अंग शिथिल, आंखें बंद है, मेरी आवाज पर ध्यान दे रहे हैं और अंदर की आंख से सब कुछ देख रहे हैं साक्षी। Relax your cough muscle, हमारी पैरों की उंगलियां, तलवा, एड़ियां, पिंडलियां और हमारे घुटने आराम पा रहे, बिल्कुल ढीला छोड़ दें। Relax your thigh muscle, हमारी जंघाएं, उनकी मांसपेशियों में आराम, हमारी कमर की मांसपेशियों में आराम, टोस टू बैश टोटली रिलैक्स, आप गहरे विश्राम में हैं, मेरी आवाज पर ध्यान, आकारा की ध्वनि मैं बोल रहा हूं, आपको इस पार्ट में महसूस करना है, मनी मन उसको दोहराना है, अपना ध्यान अपनी हाथों की उंगलियों की ओर, रिलैक्स योर फिंगर्स, रिलैक्स योर पाम्स, हमारी हाथों की उंगलियां, हथेलियां, कलाइयां, कोहनियां और हमारे कंधे भी विश्राम पा रहे हैं, बिल्कुल ढीला छोड़ दें कंधों को, कोई बोझ नहीं, मरते ही सारे बोझ उतर जाते हैं, घर का, परिवार का, समाज का, देश का, होता स्वयं जगत परिणाम में जग का करता क्या काम, हम जगत के कोई कर्ता धर्ता नहीं है, निमित्त मात्र हैं, ये भ्रम टूट गया मरते ही सारा, कंधे बिल्कुल ढीले पड़े हुए शिथिल, अपना ध्यान पेट की मांसपेशियों की ओर, रिलैक्स योर अब्डोमन, हमारा पेट, लीवर, तिल्ली, आमाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत, पैनक्रियाज, सब विश्राम पा रही है, स्वस्थ हो रही है, रिलैक्स योर चेस्ट, हमारा सीना, फेफड़े, हृदय, हृदय की ऑर्टरी, सब खुल चुकी हैं, कोई ब्लॉकेज नहीं है, बिल्कुल स्वस्थ है,
रिलैक्स योर नेक मसल, हमारा गला, आहार नली, श्वास नली, थायराइड ग्रंथि सब विश्राम पा रहे हैं। बेस्ट टू नेक टोटली रिलैक्स, बहुत धीमी आवाज में ओकारा की ध्वनि को फील करें। ओकारा के बाद अपना ध्यान गले से ऊपर की ठुड्डी की ओर, रिलैक्स योर चिन, रिलैक्स योर लिप्स, रिलैक्स योर टीथ, हमारे दांत भी विश्राम पा रहे हैं जिब्बा के साथ। हम गुस्सा करते हैं, क्रोध करते हैं, दांतों को किसमिसाते हैं, इससे एक जहरीला तत्व तैयार होता है, हमारे ब्रेन को, हमारे हृदय को, लीवर को हानि पहुंचा। बोलते गुस्सा थूक दो, मतलब गुस्सा मत करो, दांतों को ढीला रखो, हमारे कान और हमारी आंखें आराम पा रही हैं। रिलैक्स योर आई मसल, वर्षों के बाद जो नींद हमको मिली है, गहन विश्राम की, आंखें बिल्कुल शांत है। रिलैक्स योर फोरहेड, हमारा माथा, उनकी मांसपेशियों में आराम, सिर के ऊपर के हिस्से में आराम। नेक टू हेड टोटली रिलैक्स, मनी मन माँ कारा का उच्चारण, शरीर का वो अंग जो जमीन से टच है, सिर का, कमर का, हाथों का, पैरों का, पिंडियों का, एड़ियों का विश्राम पा रहा है। क्लोज टू हेड टोटली रिलैक्स, रिलैक्स योर होल बॉडी, रिलैक्स योर माइंड, शरीर शांत, मन शांत, विचार स्थिर, सारा ध्यान नाभि के पास आती जाती सांसों पर। अनुभूत करें कि आप शरीर को देख रहे हैं और आपको ये भेद विज्ञान महसूस हो रहा है कि मैं शरीर से अलग हूं, मैं शरीर में रहने वाला हूं, मैं शरीर नहीं हूं। जैसे किराए का घर होता है, ऐसे ही मेरे किराए का घर है। जैसे किराया दिया जाता है, ऐसे मैं से खाद पानी का किराया, भोजन का किराया दे रहा हूं। ये कुछ दिन का मेहमान हूं मैं। हम तो कभू न निज घर आए, ये हमारा घर है निज घर, पर घर फिरत बहुत दिन बीते, कई योनियों में जन्म हुआ और बहुत वर्षों बीत गए, पर घर फिरत बहुत दिन बीते, नाम अनेक धराए, हम तो कभो न निज घर आए। तो ये हमारा घर है, इस घर में आप रहें तो आपको सुख शांति, पीस, हैप्पीनेस, जो आप बाहर खोजते हैं, जैसे कस्तूरी हिरण के भीतर होती है, बाहर भागता है, भागता है, भागता है, अंत में प्राण गंवा देता है, उसके भीतर होती है, ऐसे वो सुख, वो शांति, वो पीस, वो हैप्पीनेस पूरे ब्रह्मांड का तुम्हारे भीतर है, उसको महसूस करें। ओमकार की ध्वनि को हमारे बाद दोहराए, ओमकार की ध्वनि के साथ इस परम आनंद की अनुभूति जहां सिवाय आपके, कहते हैं आपको कोई नहीं पहचानता, सही कहा आपने, आपको सिवाय आपके कोई नहीं पहचानता, ये पहचान आपकी आपको होना चाहिए। लव योर सेल्फ, हम अपने इस भीतर से प्यार करें, इस ऊर्जा को भरें। जैसे बीज में पानी लोग देते हैं तो वृक्ष बड़ा होता है, पत्तों में नहीं देते,
ऐसी इस बीज में पानी आप देंगे आत्मा को सोल में ध्यान के माध्यम से, तो आपकी जिंदगी का जो पत्ता शरीर हरा भरा खिलेगा, मुस्कुराएगा। आराम से दो तीन गहरी सांस लें और फील करें कि जो सुख शांति मुझे मिली है प्रभु संसार के प्रत्येक प्राणी को हो। दो तीन गहरी सांस लें, आराम से एक करवट हो जाए, दोनों हाथों का सहारा लें। ये नौ नौ घंटे की नींद कुछ मिनटों में हम इसको पूरी कराते हैं। उठ के बैठे, दोनों हाथ नमस्कार मुद्रा में, और बड़ा अद्भुत ये मंत्र है, हमारे आप दोहराएंगे। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाभवेत्। ॐ शांति शांति शांति। दोनों हाथों में घर्षण, हाथों पर आप पूजा के स्पर्श, आंखों पर, चेहरे पर, सारे शरीर में कहीं कोई दर्द कोई तकलीफ नहीं। आराम से वापस आ जाएं। बहुत बढ़िया, आपकी निंद्रा हो गई है। अब सवासन के बाद मैं अंत करता हूँ। आचार्य विद्यासागर महाराज जी की मुख माटी से चार लाइन मुझे मिली, उस पर मैं समापन करता हूँ। आधा भोजन दूना पानी, आधा भोजन करें दूना पानी पिए, लेकिन खाने के साथ नहीं आगे पीछे पिए। हम लोग प्राकृतिक चिकित्सा बहुत सारी चीजों को बताते हैं। हम लोग ये प्रकृति को ही आहार को ही औषधि मानते हैं, क्योंकि दवाइयां रोग को दबाती, हम लोग ये मानते हैं। और जब से देश में दवाइयों का प्रचार भूकंप आया है दवाइयों का, तब से बीमारियां ठीक नहीं हो रही, बीमारियां बढ़ती चली जा रही हैं। जो दवाइयां रोग को दबा उसको दवाइयां कहते हैं। आधा भोजन दूना पानी, तिगुना श्रम, तिगुना काम करें, आलसी ना बने, और चौगुनी हंसी। वर्ष सभा अभी आप नकली हंसेंगे, बाद में आपको असली हंसी आएगी। तो पहली हंसी है रामचंद्र जी की। देखो, मैंने आध्यात्मिक पुरुष चुने हैं क्योंकि हमारे सभी महापुरुष हैं और इनका बड़ा प्रभाव है। जैन परंपरा में तो ये तीर्थंकर हैं, इनकी पूजा होती है, और भगवान श्री कृष्ण त्रिकाल चौबीसी में उनकी पूजा होती है। और रावण भी हमारे गुण ग्राही बने, इन्हें गुणों को देखें दोस्तों पर न देखें। तो रावण को भी जो गुण से अच्छे उनको देखकर उनका भी बहुत व्यक्तित्व बताया है, वो भी आने वाले पूजनीय है। क्योंकि उनने एक गलती करी थी सीता जी को लेकर, लेकिन बिना सीता की अनुमति को उनको टच भी नहीं किया था। कहते हैं बर्बाद गुलिस्ता करने को बस एक ही उल्लू काफी है, हर साथ पे उल्लू बैठा हो, अंजाम गुलिस्ता क्या होगा। जब रावण ने एक गलती करी तो अभी तक जलाया जा रहा है, हम लोग इतनी गलती करेंगे कितने जलाए जाएंगे, कल्पना कर सकते हैं और मन कितना जलेगा। अपन चलते हैं। तीन टाइप की मैं हंसी लेता हूँ। संसार की तीन बीमारियां मेरी फिलोसफी में आई है, जो छठ दर्शन मैंने पढ़े समझे, यात्राएं करी, और काफी डॉक्टर डी नानिस को पढ़ा, डॉक्टर विमल छाजेड ने हार्ट की ब्लॉकेज को बहुत काम किए हैं कि ब्लॉकेज बिना बायपास के कैसे खुल जाती हैं। इस पर मैंने कुछ कैंप भी लिए और लगभग 8-9 बीमारियों का मैं ट्रीटमेंट नेचुरल तरीके से करता हूँ। कभी उसकी जानकारी चाहिए आपको फिर आप देंगे। लेकिन तीन बीमारियां मुख्य हैं। पहली बीमारी से याद रखो, टेंशन, मानसिक तनाव, द सॉफ्टवेयर, हम जो भी डालते हैं सॉफ्टवेयर हार्डवेयर में आता है। तो टेंशन, आज सारे संसार में टेंशन है, निगेटिव माहौल इतना फैल गया कोरोना में, इससे हमको लोगों को बाहर निकालना है, निगेटिविटी से हमको इसको फैलाना है, स्पिरिट को, अध्यात्म को, हंसी को, देश की खुशियां को। क्योंकि ये देश उत्सवों का देश था, यहाँ सब बंद हो गए तो दुनिया में बंद हो गए।